गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग सर, दिस इज डॉक्टर श्रीकांत बाबू फ्रॉम हैदराबाद। नमस्ते। सो आई थॉट इट्स एन हाई टाइम नाउ दैट नाड़ी परीक्षा शुड बी डिस्कस्ड इन काय संप्रदाय। Yes. Yes, sir. Fortunately, we have many people who are very well experienced and experts in pulse diagnosis. But they don't speak about pulse diagnosis. That is very unfortunate. Like, if you read carefully Subhash sir, yeah, you find at times he gives some glimpses of his in-depth knowledge of pulse and diagnosis through it. Normally I teach simple 5-level pulse diagnosis to everybody, and that is why I call myself as a primary teacher of Nadi Pariksha, because I teach ABCD. And with this ABCD, probably people are able to compose and write larger volumes. But unfortunately, in our colleges, we are never taught even about the ABCD of pulse. We are only taught about there is a pulse, which is one of the ashtasthanas to be examined. And there what we find is nothing but Vata Pitta Kapha, and then there are multiple variations in the thought process. So it's really confusing. 2 minutes and we'll start discussion about pulse in details. Yes. Satyam ji, good morning. Yes. Good morning sir. Good morning. Chai bhai pi liye? Yes sir. हाँ नहीं तो यहाँ नींद में बैठोगे तो बहुत मुश्किल होगा, या 4 घंटे आप चाबी लगाने वाले हैं। नहीं सर, एक्चुअली मेरे को टोसिस है आई में कॉन्जेनाइटल। अच्छा, मजाक किया। बढ़िया। सो इट इज समथिंग व्हिच वन मस्ट डिस्कस, लाइक वी हैव केएसआर प्रसाद गारू विथ अस, ही इज आल्सो हैज वेरी इन डेप्थ नॉलेज। सुभाष सर, सोमेंद्र मिश्रा जी, सोमेंद्र मिश्रा जी इज डायरेक्टली बीन ट्रेन्ड बाय सत्यदेव वशिष्ठ। Rather, after watching him, I started my interest, developed my interest, because he was my senior in my PG. He came from government service quota. He was batchmate of Srinivas Acharya. And I was first year, 87, so Jamnagar. So we were watching them as a senior, because they were examining the patients, treating them, and was able to do something which I was absolutely unaware of in my college, which I came from Ahmednagar Ayurved College, India's oldest Ayurved college, established in 1902. But somehow the founder of that college, Vaidya Panchanand Gangadhar Shastri Gune, was very well-known diagnostician. He established multiple institutions of Ayurveda across India, and one of them was Ayurveda. First of them was Ayurveda College, Ahmednagar. He used to. We had a very large old college, so very large wards, 24 patients in each ward. He used to smell some of my teachers who were his student. They told us he used to smell from the gate and diagnose all 24 patients separately. But he didn't pass it on to even his son, whom I met. So when I learned Nadi Pariksha by some efforts, I thought I must give it to everybody. So
So whatsoever half cooked knowledge I have, I don't have full knowledge of Nadi. I agree with that. I am not eligible person to call myself as Nadi Guru. But then as there are multiple gurus, I thought Nadi Guru is a good term to be prefixed. There are Lav Guru, Yog Guru, Ayurved Guru, so Nadi Guru. Of course, I am not eligible for that. Yeah. I really, which we are going to discuss today, a simple five-level understanding of the pulse. Hyderabad is probably one of the finest places where the deepest knowledge of Nadi is available. Because one of the paramparas, which are, there are four paramparas in Indian context about pulse. One of the parampara is in Hyderabad. Yes, sir. Yes, that's true. Rangachariji is doing that. So that parampara is still continued, and probably half of the Nadi Parikshak in India are trained by some or other Hyderabad guy. There is another parampara in Ayurveda, which is Lad Parampara. Hyderabad is a seat for Sankhya Parampara of Nadi, Rangacharya. There is another parampara, which is Lad Parampara. That Lad Parampara present, it has started with Agastya Rishi, and present 17th generation Vaidya is Shivanandi. He is from Lad Parampara. He does pulse diagnosis in absolute different way. He divides every finger in 9 quadrants. And he has an algorithm which tells you not only about the Nadi in the dosha format, but even he can, like, he says that he is doing it like CAT scan. Like we do CAT scan, coaxial tomographies. So he cuts the body into multiple layers with this and understands the body in that. Very difficult. He teaches. He has been regular teacher in RAUs, Rajasthan Ayurveda University, Jodhpur. He was teaching in Jamnagar too, very recently. Not when I was there. He conducts regular classes in Goa, Surat. But I met few of his disciples. They say it's very difficult to understand. And he's a not institutionally qualified Vaidya. Vaidya Shivananji is traditionally qualified. In routine terms, when we talk about routine education, he has no formal education. He has been trained with his mother and father, because in Kerala it is mother-oriented chain of knowledge giving. So from Agastya, 17th generation person is Shivananji. There is one more way of Nadi Pariksha. He is found in Banaras Gharana. There is another set of Nadi Pariksha. And the fourth one, which I have learned, is from Brihaspati Dev Triguna. Not directly, but one of his students taught me this particular process of pulse diagnosis. Now, with the multiple processes in market and multiple things available in market, and I have not seen a single Vaidya. Not a single Vaidya who said on record that I don't know pulse diagnosis. Every Vaidya will claim that he knows pulse diagnosis, and he will try to achieve something of the pulse. Everybody. And because we know there are
Ayurveda, it's the best part of Ayurveda is our diagnosis system is absolutely compact. Only three doses, nothing else. So when we are diagnosing as per Ayurveda, what we are supposed to understand is about three doshas. So every Vaidya in any corner of India, whether he is just passed out or whether he has gotten 50-60 years of experience, will definitely undergo pulse diagnosis, will be using pulse diagnosis. He may not be able to explain, but he definitely understands. I won't say he's lying. That is a bad word. I have seen people who are unable to explain, but they are doing pulse diagnosis in very excellent way. Because of this lockdown, it was very fortunate to have few of these Vaidyas, traditional Vaidyas, who are doing pulse diagnosis on one platform to discuss. All these recordings are available on my YouTube channel, Nadi Guru. You can subscribe that and watch them. There are multiple Vaidyas being speaking. Recently, I came across, recently in the sense the lockdown, Dr. Sushant from Dehradun. Not exactly from Dehradun, a small place called Srinagar in Uttarakhand, far away from Dehradun. That man wanted to know about pulse in details. So what he did, he was working with Patanjali. So number of patient was no dearth. So every patient, when he comes with a diagnosis, he used to feel the pulse and mark them where the pulsation is felt. Simple. On his own. No teaching, no training. From nowhere he has heard about anything about pulse diagnosis except what we learn in our BMS course. He's a student of Gurukul Kangri, S.K. Joshi sir. And then when he found in 25-30 patient of a particular disease a specific touch on the pulse, he just categorized it. Hello, Haji. Abhi, mera class chalu hai. Haan, boliyo Abhi ji. To link share kiya hai mere group mein. Are ko nahi kar sakta individual. Join ho gaya, class chalu hai. Aap dekh lo group mein. Ya kai chikitsa mein dekho. Kai sampradaya mein dekho. Dono jagah par hai. सॉरी ये पता था मुझे कुछ लोग वो पर्सनल इसमें लिंक देखने की कोशिश करेंगे. एक डेजिग्नेटेड ग्रुप इसलिए तो बनाया कि वहाँ लिंक शेयर करूँगा, सब लोग ज्वाइन हो सकेंगे. तो वो जो सुशांत जी थे उन्होंने आइडेंटिफाई किया. मैं उनको कहता हूँ एकलव्य ऑफ नाड़ी. उन्होंने खुद दिमाग लगाया कि बीमारी की नाड़ी होनी चाहिए, हर बीमारी की एक जैसी होनी चाहिए. और वो अब आइडेंटिफाई करते हैं आपके ब्लड शुगर कितनी है, रेंज बताते हैं. वो रेंज प्लस माइनस 20 की है सिर्फ. ऐसा नहीं है कि आपकी शुगर 250 है और वो कह रहे हैं कि 350 है. नहीं, उनका प्लस माइनस 20 के रेंज में पकड़ में आती है. रूमेटिज्म के पेशेंट आइडेंटिफाई करते हैं, अस्थमा के पेशेंट आइडेंटिफाई करते हैं बिना पेशेंट ने बात किए नाड़ी देखकर. तो उन्होंने लेक्चर रखा, उसमें उन्होंने किस तरीके से मार्किंग किया है वो बात बताई. एक डॉक्टर महेंद्र जी है त्रिपाठी साहब, उन्होंने कहाँ से सीखा मालूम नहीं, उनकी एक शिष्या अपने इसमें आई थी बात करने और उन्होंने यही बात की कि उंगलियों को बांटे, हर एक उंगली को पांच पांच में बांटे. अगर आपको याद होगा तो सुभाष सर ने बीच में एक बार कहा था कि मैं दोषों को 3 नहीं 15 गिनता हूँ. तो ये 15 हिस्से किए गए उंगली के और फिर उस 15 हिस्सों के परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन. उन्होंने बहुत नाम भी बड़ा आसान दिया इसको, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3.
ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह इकतीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस इकतीस बत्तीस तैतीस चौंतीस पैंतीस और इन कॉम्बिनेशन के माध्यम से ग्यारह इक्कीस का मतलब क्या, ग्यारह बाईस का मतलब क्या, अगर ग्यारह इक्कीस में इस तरीके से नाड़ी चलती है दोनों में तो उसका मतलब क्या, और उससे नाड़ी परीक्षा से निदान करने की प्रक्रिया को डेवलप किया। ये भी प्रक्रिया अपने वेब चैनल पर उपलब्ध है, आप उसे भी देख सकते हो। हमारे यहाँ पर एक मेरे साथ बहुत पहले डॉक्टर साठे काम करते थे, अभी प्रोफेसर है वो, तो रस शास्त्र के हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, वाईएमटी में वाइस प्रिंसिपल भी है शायद, वो भी नाड़ी परीक्षा करते थे। उन्होंने कहा कि नाड़ी परीक्षा कैसे सीखा, तो म्यूनसिपैलिटी हॉस्पिटल में जाना, बहुतायत में पेशेंट है, हर डिपार्टमेंट में जाके नाड़ी देखना, और नाड़ी देख देख कर जो अनुभव आया उसको इकट्ठा करना, उसको नोट डाउन करना, और धीरे धीरे वो नाड़ी परीक्षा करने लगे। यानी नाड़ी परीक्षा कोई ऐसी चीज नहीं है कि जिसको आपको किसी से सीखनी पड़े, सीखने से इतना ही हो सकता है कि वो आसान हो सकती है। हमारे जो श्रम चल रहे हैं उसके बारे में, जितनी मेहनत हम करते हैं उस मेहनत को हम कम से कम कर सकें, और कम से कम मेहनत जब होगी तो हम थोड़ा ज़्यादा उस पर काम कर सकें। परंतु नाड़ी परीक्षा अपने आप में निश्चित रूप से सीखी जा सकती है। मेरी बात को मैं अपने संप्रदाय, या तो अपना परिवार है, अपने परिवार के साथ सब सीक्रेट्स बांटने चाहिए। तो मैं ये मानता हूँ कि जो नाड़ी परीक्षा मैंने सीखी थी दो घंटे में, बहुत देर नहीं सिखाई थी उन्होंने मुझे, दो घंटे में बोला कि चलो नाड़ी परीक्षा सिखाते हैं आपको, ऐसे पकड़ो, ऐसा दबाओ, ऐसा करो, ऐसा करो, ऐसा करो, ये जो जो मिलेगा इसको ध्यान में रखो। मैंने उसको ध्यान में रखा, लिख के निकाला, उसको थोड़ा थोड़ा रोज अपग्रेड करते गए, और फिर उस प्रोसेस को एक मॉड्यूलर फॉर्मेट बनाया मैंने, इस तरीके से सिखाया जा सकता है। मैं बस वही काम करता हूँ, कॉपी पेस्ट है ये सब, जरा कॉपी को डेकोरेट करके भेजा है आपको। भगवान की गणपति की मूर्ति लाई, साचे में तो मूर्ति एक जैसी बनती है, अब हर व्यक्ति का अपना कौशल्य है कि उसमें वो रंग कैसे भरता है। ये रंग भरने का प्रोग्राम मैंने किया है, ये मेरा नहीं है। हाँ, सबसे पहले अब नाड़ी परीक्षा की जब हम बात करते हैं, जो दिन के बने जिनसे मैं प्रेरित हुआ, हमारे सोमेंद्र सर, तो सोमेंद्र सर के पास जब भी बात करता हूँ ना, वो बड़ी वो कहते हैं को नाड़ी तत्व दर्शन को याद करो, सत्यदेव वाशिष्ठ के शिष्य है वो, तो वो उनको उनका तरीका जो है, हमने सत्यदेव वाशिष्ठ जी की किताब कम से कम 20 बार पढ़ी, मैं सही बताऊँ आपको एक शब्द भी पल्ले नहीं पड़ा। क्या लिखा है भगवान मालिक, ऐसे इसमें ये गति मिलेगी तो इसका मतलब ये होगा, उसमें ये गति मिलेगी तो इसका मतलब ये होगा, और सबसे बड़ी प्रॉब्लम वहाँ वही आ रही थी हमें कि हम इसको जब सीखने का प्रयास कर रहे थे तो वो समझ में नहीं आ रही थी। जैसा मैं उदाहरण के रूप में कहता हूँ आपको, हम काय संप्रदाय के हैं इसलिए मैं बाकी नाड़ी परीक्षा के आत्म पता पर जो मैं मेरे लेक्चर में अक्सर रहूं, क्योंकि हम ये समझते हैं कि हम यहाँ पर नाड़ी परीक्षा विधि के बारे में ज्यादा अच्छे तरीके से बात कर सकते हैं। अपना परिवार है, मेरे से कोई भी गलती होती है तो मैं सबसे हाथ जोड़कर नम्र विनती है कि उसको करेक्ट करें। थोड़ा सा नॉन एकेडमिक होने के कारण से गलतियाँ होने की पूरे संभावना है, गलतियाँ हो सकती है, विषय रखने की प्रक्रिया में गलतियाँ हो सकती है ना, लोगों को जो पसंद आता है वही परोसने की आदत लगी है, तो कभी कभार शास्त्र से थोड़ा सा दूर हो जाते हैं। तो एक अक्सर एक प्रक्रिया जो है वो नाड़ी परीक्षा की एक बड़ी कठिन समस्या है। आप में से भी जो नाड़ी परीक्षा करते होंगे वो भी आप इसमें बिल्कुल अपना मंतव्य दे सकते हैं, क्योंकि ये आज का कार्यक्रम नाड़ी परीक्षा सिखाने का नहीं, अगर आपने पढ़ा होगा टाइटल, डिस्कशन ऑन पल्स डायग्नोसिस है। सीखने का प्रोग्राम तो ऑटोमेटिक है, वो इनबिल्ट है,
पर मेजॉरिटी सीखना, इसको हम बुलेवार्ड कहते हैं ना, दोनों तरफ होना चाहिए। मैं भी थोड़ा सा सीखो, आप सब महानुभाव यहाँ हो, इतने अनुभवी लोग हो, चार चार प्रिंसिपल है यहाँ पर, तो मैं सबसे थोड़ा थोड़ा सीखना चाहूंगा। तो नाड़ी परीक्षा सीखते वक्त सबसे बड़ी बात आती है अंगुष्ठ मूले रखे। अंगुष्ठ मूले जब रखना है, अंगुष्ठ मूल में कहाँ रखना है, इसका बड़ा एक समस्या है। अंगुष्ठ मूल के नीचे एक अंगुल पे रखे, दो अंगुल पे रखे, रखे किधर, क्योंकि अब ये अंगुष्ठ है मेरा, इसके मूल को किसको मानेंगे हम, इसको मूल मानेंगे क्योंकि यहां अंगुष्ठ खत्म होता है। यहां तो नहीं देखी जाती नाड़ी, इसको मानेंगे, समस्या है। और अगर आप उंगली रखेंगे यहां पर, रखो जरा, बिल्कुल जहां पर आपका तलेटी खत्म होती है उसके ऊपर, ये स्पॉट पर एक उंगली, सर एक उंगली, एक उंगली, ये एकदम बिल्कुल सट कर इसको स्पर्श महसूस होता है क्या? नाड़ी की एक परंपरा है जिस परंपरा में यहां पर एक उंगली से गति को आइडेंटिफाई किया जाता है। यानी कौन सा दोष मूलतः चल रहा है इसका ज्ञान नाड़ी की एक परंपरा में, सभी चारों परंपरा में नहीं, एक परंपरा में यहां किया जाता है। शिव परंपरा जो है, जो शिव जी से नंदी और नंदी से आगे जो आई परंपरा, उस परंपरा में यहां पर एक उंगली से नाड़ी के गति को परखा जाता है। और गति कौन सी? तीन ही गति, सभी गति नहीं, तीन गति जो है वो है सर्प गति, मंडूक गति और हंस गति। अब इसको समझने का एक तरीका मैंने ढूंढ के निकाला है, आपको कैसा लगता है बताइए मुझे। आप, हम कहते हैं गति का ये जैसा फैराडेज लॉ है ना, वैसा ही छाजेड्स लॉ ऑफ गति है। ये फिगर आपने आपके कॉलेज में इंटर साइंस तक या ट्वेल्थ तक जरूर देखी होगी, ये फैराडेज लॉ है। इसको मैंने नाड़ी गति के लिए प्रस्तावित किया है। ट्रांसवर्स गति जो आड़ी चलेगी वो है वात की गति। आप देखना, बिल्कुल आपको महसूस होगा जो सीधी ऊपर की तरफ जाएगी ऊर्ध्वगामी वो है पित्त की गति, और जो सीधी चलेगी वो है कफ की गति। नाड़ी पुंगली रखो, देखो नाड़ी में तीनों में से एक ही मिलेगी आपको, रखना है आपको टिप, सिर्फ टिप, ये टिप रखनी है। आधा ट्रांसवर्स इज वात, लीनियर इज कफा, एंड अपवर्ड इज पित्ता। इजी सर, आप उंगली रखेंगे उसी स्पॉट पर एक उंगली, और टिप का इस्तेमाल करो, ये वाला पोर्शन ये मत करो, ये करेंगे तो पता नहीं चलता है। अब ये सामने वाला टिप इस्तेमाल करना है तो पता चलता है, या तो वो उछलेगी, या तो सीधी जाएगी, या आढ़ी जाएगी। अब देखो सर, सर्प कैसे चलता है, ये बिल्कुल साइंटिफिक है। सर्प ऐसे ऐसे नहीं सर, ऐसे ऐसे चलता है। और अब बात को ध्यान में रखना, इसमें हमें सर्प में नाड़ी के नीचे सर्प नहीं मिलता, हमको नाड़ी में, नाड़ी पे उंगली रखिए ना, फिर से नाड़ी पे फिर से उंगली रखिए। हमें नाड़ी कहीं भी महसूस होती है क्या? नहीं होती, हमको सिर्फ पल्सेशन महसूस होता है जो वो उभरता है, द एक्सपेंशन ऑफ द पल्स इज फेल्ट, वी नेवर फील द आर्टरी एज सच। और एक बार मुझे याद है
सुभाष जी ने कहा था कि अगर नाड़ी आपको रज्जू जैसी लगे तो वो सीवियर एथेरोस्क्लेरोसिस है। सीवियर एथेरोस्क्लेरोसिस अगर आपको रज्जू लगे नाड़ी के नीचे। पर जब हम बात करते हैं ये उंगली रखने की, तो या तो आपको उछल कर नाड़ी लगेगी या तो आड़ी नाड़ी लगेगी, जैसे मंडूक है जो उछल उछल कर चलता है, तो मंडूक की गति ऊर्ध्वगामी गति है, ये गति जो है वो आड़ी गति है सर्प की, और हंस की गति सीधी गति है, लीनियर चलता है, इसलिए ये छाजेड्स लॉ है। पित्त कफ वात, इतना सिंपल। और अब आप प्रॉब्लम यहां गति का तो चलो सॉल्व हो गया एक जगह से, तो हम अगर नाड़ी पे उंगली रखे तो अभी हमारा कौन सा दोष चल रहा है आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, रखिए ना प्लीज एक उंगली बिल्कुल इसको सट कर। ये मैं मेरे क्लासेस में नहीं सिखाता हूं, मेरे क्लासेस में बहुत एकदम अलग चीजें चलती है, ये सिर्फ काय संप्रदाय के लिए है, वेरी स्पेसिफाइड, क्योंकि इसमें सब एक्सपर्ट के मैं ओपिनियन देखना सुनना चाहूंगा। अब आपकी उंगली में देखिए आप कौन सी गति चल रही है, ऊपर चलने वाली, ट्रांसफर चलने वाली या सीधी चलने वाली, और आपको गति का एहसास हो जाएगा इस मिनट को आपके शरीर में कौन सा दोष अधिक कार्यकारी है। ऐसा तो होगा ही नहीं कि तीनों दोष कार्यकारी नहीं होंगे, होंगे पक्का, क्योंकि वो वैपिनो है। लगता है कुछ, जैसे मेरे नाड़ी में इस मिनट को पित्त चल रहा है उछल कर नाड़ी चल रही है एक ही स्पॉट पर। अब दूसरी समस्या है ये अंगुष्ठ मूल के बाजू वाला मैंने बताया, अब इसके नीचे देखना है तो ये तो यहां मिलती है नाड़ी पर उसका वर्णन नहीं है, वहां कहते हैं द्वे अंगुले, दो अंगुल छोड़कर, तो यहां आता है कहीं तो। जिस परंपरा में यहां गति देखी जाती है उस परंपरा में और एक तरीका देखा जाता है, वो कहते हैं कि हाथ को फोल्ड करो, फोल्ड करने के बाद यहां पर लाइंस मिलेगी आपको जिनको कंकण रेखा कहते हैं, जो रिस्ट बैंड के कारण आती है, उस कंकण रेखा के आखिरी रेखा के नीचे उंगली रखो, आपको दबा आएगा देखो वहां पर, यू हैव अ प्लेस वेयर यू कैन प्रेस इट डाउन, और यहां पल्स मिलेगी मिलेगी और मिलेगी। तो यहां पर अमूमन वो लोग तर्जनी का प्रयोग करते हैं, उसके बगल में मध्यमा का और उसके बाद में अनामिका का, फर्स्ट इंडेक्स सेकंड मिडिल फिंगर थर्ड इज रिंग फिंगर, जस्ट प्लेस इट सिंपली, वेरी करेक्ट सर, एब्सोल्युटली। अब इसमें एक प्रिकॉशन सिंपल है, तीनों फिंगर एक लेयर के होने चाहिए, ये आदत करनी पड़ती है, इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ती है, आपके तीनों फिंगर एक प्लेन में जाए, वरना वो ऊपर नीचे होते हैं हमारे नॉर्मल। अब इसी को मैंने एनाटॉमी से जोड़ा, बताने वाले तो मुझे यही कहा था यहां रखो, मैंने कहा यार ये कहेंगे तो लोगों को ध्यान में कम आता है, उससे बेटर आइडिया इसको एनाटॉमी से जोड़ो, एनाटॉमी से जोड़ेंगे तो बहुत आसान है। तो एनाटॉमी यहां कहती है कि यहां पर जो है स्टाइलॉइड प्रोसेस होता है साइड में, आप उंगली के साइड में अगर लैटरल साइड ऑफ द रिस्ट में जाओगे तो एक बोनी प्रोमिनेंस मिलेगा,
that is called styloid process. या रेडियल ट्यूबरोसिटी इसी को कहते हैं. एनाटॉमी वाले कंफर्म करेंगे इसको. और ये है रेडियस के फ्लैट सरफेस का एंड. अगर रेडियल ट्यूबरोसिटी से जाते हो आप तो यहाँ पर आपको बोन ही बोन मिलेगा. वहां पर नाड़ी नहीं मिलती, ऊपर मिलती है उसके बाद इसके नीचे मिलती है. तो यहाँ नाड़ी मिली, जगह वही है कंकन रेखा के नीचे, पर एनाटॉमिकली इट इज बिलो द स्टाइलॉइड प्रोसेस और द रेडियल ट्यूबरोसिटी विच इज द एंड पॉइंट ऑफ द फ्लैट सरफेस ऑफ द रेडियस. तो वहां पर उंगली रखी, वहां रखनी कौन सी है? तर्जनी. आइडेंटिफाई भी तर्जनी से करना है, रखनी भी तर्जनी है पहले. तर्जनी के बाद अगर आप एक छोटा प्रयोग और कर सकते हैं, भाई शेखर सिंह राठौड़ आपको लॉग आउट एंड लॉग इन. अगर किसी को भी साउंड नहीं आवे, आवाज नहीं आवे, पिक्चर नहीं दिखे अकेले को, तो सिंपल फंडा है, लॉग आउट हो जाइए और लॉग इन हो जाइए फिर से, तो आपको आवाज आने की समस्या से निजात मिल जाएगी. तो आपको करना क्या है, जैसा मैंने ऊपर एक उंगली से बताया आपको. एक किशोर आपने यहां पर तो देखा, वैसे ही ये जो स्पॉट है कंकन रेखा के नीचे, उसको एक उंगली से स्पर्श करते हुए कहां कहां स्पंदन मिलते हैं उसको आइडेंटिफाई करो. एक उंगली से धीरे धीरे नीचे जाना, उसको मार्क आउट करना कहां कहां स्पंदन मिलता है. ये सब खेल करना है एक उंगली से. तो आपको एक स्पंदनों का लाइन मिलेगा. ऐसा कभी नहीं होता इधर मिला इधर मिला इधर मिला, वो एक लाइन में मिलते हैं क्योंकि आर्टरी स्ट्रेट है. सो आपको तर्जनी रखने के बाद दूसरी उंगली कहाँ रखे ये प्रश्न नहीं आता. तर्जनी रखी, उधर एक लाइन मारी हुई है जहां पर हमको आर्टरी पे स्पंदन मिलता है, वहां रखी दूसरी उंगली, वहां रखी तीसरी, उसके नीचे रखी, तो तीनों उंगलियों की सही स्पेसिंग होती है. यानी गलती से भी ऐसा उंगली नहीं जाती, ऐसी नहीं जाती, ऐसी नहीं जाती, ऐसी नहीं जाती, वो तीनों उंगलियां स्ट्रेट जाती है. हमें जगह कितनी चाहिए तो 40 मिलीमीटर. ये तीन उंगली का एकत्रित मान है 40 मिलीमीटर. किसी का 39 होगा, किसी का 43 होगा, इससे इधर उधर नहीं होता. हमको 40 मिलीमीटर की जगह चाहिए तीनों उंगलियां रखने के लिए. अब ये 40 मिलीमीटर की जगह चाहिए, इसके कारण से आगे की एक समस्या निर्माण होती है. आप छोटे बच्चों में नाड़ी परीक्षा सटीक नहीं कर सकते क्योंकि आपके पास वो 40 एमएम की जगह नहीं है. वो 40 एमएम की जगह अगर चाहिए, सबसे विनती है मेरी यार, आपके वीडियो ऑन करके रखो. वीडियो ऑन करेंगे तो हम जो डिस्कशन कर रहे हैं वो शायद आप कर रहे हो तो मैं प्रैक्टिकली सही कर रहे हो कि नहीं ये देख सकूंगा. अरे कुछ शंका होगी मेरे मन में तो मैं आपको बता सकूंगा. आप अंधेरे में करोगे तो मुझे पता नहीं चलेगा कि आप कर रहे हो वो सही कर रहे हो कि गलत कर रहे हो. तो ये उंगलियां रखी यहां. अब इसमें एक और समस्या है छोटी सी शास्त्र के आधारित. शास्त्र कहता है
सबसे पहले वात मिलता है, दो नंबर पर पित्त मिलता है, तीन नंबर पर कफ मिलता है, आदि मध्य और अंत। और एक जगह पर उल्लेख है आदि में कफ, मध्य में पित्त और अंत में वात। उसका कारण यह है कि आदि कहाँ से शुरू करते हैं, अगर हम अंगुष्ठ मूल से शुरू करते हैं तो तर्जनी पहले आएगी, अगर हम हृदय के तरफ से आने वाले फ्लो को पैदा कर पुष्ट ध्यान में रखते हैं तो ये पहले आएगी अनामिका या रिंग फिंगर फर्स्ट, सो वी हैव टू फिनिश इट अप फर्स्ट। पर एक हमेशा ये देखा गया है कि जो मोस्ट डिस्टल है हार्ट से, जो सबसे दूर है, वहां पर हमें वात की नाड़ी मिलती है प्रमुख रूप से, अगर हम उंगली रखते हैं। एक प्रयोग और करते हैं, चलो छोटा सा, आप उंगली रखिए निर्धारित जगह पर, पल्सेशन मिलता है आपको, मिल रहा है क्या पल्सेशन? अब उस पल्सेशन को दिमाग में रखिए, डोंट लेट इट गो। सर ये जस्ट अंगुष्ठ मूल के नीचे रखना है या दो अंगुल छोड़ के नीचे रखना है? इतने देर से तो वही चालू है ना, कब से? नहीं अभी वाला सर, अभी दो अंगुल नीचे, ये आपके स्टाइलाइट प्रोसेस के नीचे। देखो आप मेरा हाथ देख नहीं रहे क्या? दिख रहा है? यहां पर आपको स्पर्श मिल रहा है क्या, स्पंदन? ये मिलना बहुत जरूरी है। मिलता है स्पंद? अब एक छोटा सा प्रयोग करते हैं, ये दूसरी उंगली उसके नीचे रखते हैं और आपको स्पंद सिर्फ इंडेक्स में महसूस करना है, सिर्फ तर्जनी में, जस्ट फील इट। जो आपने पहले फील किया था दूसरी उंगली रखने के बाद, क्या वही फील मिलता है? नहीं मिलता, और ये अनुभव है, नहीं मिलता। अब हम तीसरी उंगली रखते हैं, आप देखिए अब ना पहले वाला ना दूसरे वाला, तीसरा ही फील मिलता है। और इसलिए नाड़ी परीक्षा करते वक्त एक उंगली से नहीं करना, तीनों उंगली से करना चाहिए। तभी हमको जो मिलेगा वो सटीक त्रिदोषों का मिलेगा। अगर ऐसा नहीं देखते हैं, तीन उंगलियों से नहीं देखते, एक उंगली से देखेंगे तो हमें जो पहले मिल रहा था वही मिलेगा। अभी वापस दो उंगलियां हिला कर देखिए, फिर से पहले वाला मिलेगा। यही तो खासियत है और इसको कारण है, ये एब्सोल्युटली साइंटिफिक है, ये एब्सोल्युटली साइंटिफिक है। इसलिए उदाहरण देते हुए उन्होंने दो उदाहरण दिए शास्त्रकारों ने। पहला उदाहरण दिया सतार का, वीणा का, दूसरा उदाहरण दिया वेणु का, दो संगीत के यंत्रों का उदाहरण दिया जहां पर लेंथ ऑफ द कॉलम इज मोर इंपॉर्टेंट। जैसे आप बांसुरी बजाते हुए किसी को देखे है क्या? Have you ever seen somebody playing the flute? क्या करते हैं वो? पेरगु सर आप बताओ ना मुझे, क्या करते हैं? They close few holes and they have to first push the air inside. Yes. छह गड्ढे होते हैं, सिर्फ छह, सात नहीं होते, सात स्वर है पर गड्ढे छह ही होते हैं बांसुरी पर। और वो दबाया कि जा छोड़ेंगे वो स्वर व्यक्त होता है, जब छह के छह दबा के रखेंगे तो सातवां स्वर व्यक्त होता है। तो छोड़ते हैं मतलब क्या करते हैं? दे क्लोज द एयर कॉलम देयर, क्योंकि हवा छूट गई तो वो एयर कॉलम की लेंथ उतनी ही बनती है। सेम प्रोसेस वीणा वादन में है,
मैं पिछले 23 सालों से संगीत उपचार की एक विधा को सिद्ध करने के लिए कार्यरत हूँ। आप sursanjeevan.com पर जाकर देख सकते हैं, sursanjeevan.com। हम पिछले 10-12 साल से कोर्स भी चलाते हैं नाड़ी प्रयाय संगीत उपचार का, डिप्लोमा चलता है हमारा। तो वहाँ ये ध्यान में आया, मेरे जो हमारे उपचारक संगीतज्ञ थे वो सतार वादक थे, बजाते थे तो वो उंगलियां खींचते थे ऊपर नीचे। मैंने कहा ये क्या करते हो, बोले मैं लेंथ कम करता हूँ और जैसे ही लेंथ कम करूँगा उतना ही स्वर आएगा बाहर, जितना ही लेंथ कम करूँगा उतना ही स्वर बाहर आएगा। और तीसरी एक चीज है और, जब वो तार बजाते हैं तो उसके नीचे छोटी छोटी तारें और होती है, उसको वो छूते नहीं है, पर उसमें भी झंकार पैदा होता है। नाड़ी परीक्षा में भी आपको यही मिलेगा, ध्यान में रखना कि नाड़ी पे उंगली रखे आपने। शिवराम जी सर, सॉरी टू इंटरप्ट यू, वन इज फ्लूट, सेकंड वन व्हाट इज द सेकंड इंस्ट्रूमेंट यू आर टॉकिंग टू? वीणा। वीणा, ओके ओके ओके, वीणा तंत्री सर्वराग प्रकाशयेत। थैंक यू, थैंक यू, गॉट इट। यही शब्द का प्रयोग किया है। शिवराम जी आपने हाल ही में क्लास किया है, मैं क्लास में जो बोलता हूँ इससे अलग है ना ये? जी सर, ये अपने लिए है, अपने परिवार के लिए। जी जी। तो ये जो है ये हम एयर कॉलम को रिस्ट्रिक्ट करते हैं और एयर कॉलम को रिस्ट्रिक्ट करने के कारण नाड़ी देखने का मतलब क्या है, नाड़ी देखते मतलब क्या करते हैं हम, आपको क्या लगता है सुखबीर जी क्या करते हैं हम नाड़ी देखते हैं मतलब? हम दोषों का असेसमेंट करते हैं सर। ये तो परिणाम है, हम देखते किसको है, उसकी बीट कैसे वो ऊपर नीचे जा रही है नाड़ी, उसको असेस मतलब गति क्या है उसकी, किस तरह से हम नाड़ी देखते मतलब एक मूविंग फ्लूइड जिस ट्यूब में से जा रहा है विस्कस फ्लूइड, उस ट्यूब को एग्जामिन करते हैं। और इसमें ये ऐसा मूविंग फ्लूइड है जो बाउट बाय बाउट आता है, कंटिन्यू फ्लो नहीं है, हमारा फ्लो कंटिन्यू नहीं है। हार्ट पंप करेगा, सिस्टोल में जाएगा, तब वो 140, 150, 160 ml ब्लड एओर्टा में डालेगा और एओर्टा में डालेगा, वहां से कुछ मिली सेकेंड्स में वो पेरिफेरल आर्टरी तक आएंगे। अगर ये पल्सेशन होना है तो उसको पेरिफेरल आर्टरी तक आना कंपलसरी है। एओर्टा में पल्सेशन होता है क्या, देखो जरा, अगर यहां पल्सेशन मिला तो इट्स अ वेरी क्लासिकल साइन ऑफ एओर्टिक स्टेनोसिस, डायग्नोसिस डायरेक्ट। यहां पल्सेशन मिलता नहीं है, कभी कभी विजिबल पल्सेशन मिलता है तब आप देख सकते हो, यानी एओर्टा में पल्सेशन नहीं होता है। पल्सेशन होने के लिए हमें एक स्पेसिफिक नैरोइंग ऑफ द आर्टरी होना जरूरी है। ये डायनेमिक्स है, एरोडायनेमिक्स को, फ्लूइड डायनेमिक्स, हाइड्रोडायनेमिक्स को, फ्लूइड डायनेमिक्स को, हम ये अनुभव रोज करते हैं, ये अनुभव हम रोज करते हैं। हम गार्डन में कभी पानी डालते हैं क्या? मनसुख सर आप तो नसीबवान लोग हो सब, जिनके घर के सामने गार्डन है। हम मुंबई में रहते हैं बकवास जगह पर, 10वें माले पे, 12वें माले पे, वहां पर गार्डन के नाम पे 4 पौधे लगाते हैं। तो आपके वहां गार्डन को कभी ना कभी तो पानी डालने का मौका लिया ही होगा आपने, इन दिनों नहीं लिया होगा पहले, पर अनम्यूट करिए ना प्लीज। गार्डन को पानी कभी ना कभी तो डाला ही होगा पाइप से। जी जी सर, जी सर। तो मुझे एक बात बताइए जी, कैसे डालते हैं पानी? वो पाइप से डालते हैं ना, पाइप लेके हर एक पौधे पे जाएंगे, थोड़ा थोड़ा डालेंगे, ऐसा करके डालते हैं? नहीं, ऐसा नहीं करते, एकदम फुहारा सा लगाते हैं सब पर। कैसा लगाते हैं फुहारा जी? कैसा लगाते हैं फुहारा? उसका जो आगे जो मुंह होता है वहां पर अंगूठा रख देते हैं और उसका प्रेस करके छाड़ते हैं। हवा या उसे?
ल्यूबेन को नैरो करना पड़ा। हाँ ल्यूबेन नैरो होगा तभी फोर्स बढ़ेगा। जी सर कार्डियक साइकिल सिस्टोल से गया फ्लो से, पर उसका प्रेशर तभी बढ़ेगा जब उसकी ल्यूबेन छोटी होगी। अगर आप रेशो देखोगे एओर्टा से लेकर रेडियल आर्टरी का या एओर्टा से कैरोटिड आर्टरी का, जी सर, तो आपको ल्यूबेन में डिफरेंस मिलता है और उसी कारण से फोर्स बढ़ता है, और ये बढ़ता है फोर्स करके ही आपको पल्सेशन मिलता है। जी सर ये फोर्स बढ़ना इम्पोर्टेंट है, और इसलिए एब्डोमिनल एओर्टा जो पाल्पेबल हो सकती है हम नहीं करते पाल्पेट, हमको पेरिफेरी पर जाना कंपलसरी है। वो एक स्पेसिफिक ल्यूबेन साइज मिलेगी और उससे छोटी होगी तो भी मिलेगा। आप प्रयोग करो, एक उंगली ऐसा पकड़ के देखो, अंगूठा और तर्जनी के बीच में आपकी उंगली का कोई भी हिस्सा ऐसा पकड़ के देखो, आके बंद करो, देखो महसूस होता है क्या पल्सेशन, कैपिलरी पल्सेशन महसूस होगा? होगा और होगा। जी सर निश्चित रूप से होगा, पर वो उतना स्पष्ट नहीं होता है, फीबल होता है। हमें दो जगह पर मिलता है, देखो नाड़ी परीक्षा हम कहीं भी देखो, यहां भी पल्सेशन मिलेगा, टेम्पोरल ऑर्बिटल में मिलेगा, उंगली दबाई तो यहां मिलेगा, कैरोटिड में तो बहुत स्पष्ट है, एक्सिलरी में मिलेगा, ब्रैकियल में मिलेगा, हम बीपी देखते हो देखते ही है ना, इंग्वाइनल में मिलेगा, पपलिटियल में मिलेगा, पोस्टीरियर टिबियलिस में मिलेगा, डॉर्सलिस पेडिस में मिलेगा, वो भी हम देखते हैं रोज, डॉर्सलिस पेडिस नहीं देखने वाला वो नहीं सकता, मारेगा तो उसका हाथ पहले यहाँ जाने के साथ दूसरा हाथ जाएगा डॉर्सलिस पेडिस पर, जज करेगा क्योंकि आप ट्रेंड है तो ये डॉर्सलिस पेडिस को देखते हैं। पर हमें सबसे सटीक, सबसे आसान, सबसे सही और सबसे कॉमनेस्ट यूज जगह मिलती है अंगूठे के नीचे, क्योंकि यहां पर जो बाइफर्केशन हुआ ब्रैकियल का अल्नर और रेडियल बनी, तो ये रेडियस रेडियल आर्टरी जो है पहले टू थर्ड में तो फेशिया के नीचे से जाती है थ्रू द मसल, लास्ट वन थर्ड में वो सुपरफिशियल फेशिया को ब्रेक करती है, ऊपर की तरफ आती है, यहां तक जाती है, यहां पर रिस्ट बैंड में अटकती है और वहां से पाम की तरफ जाकर एक सर्कल बनाती है, सेमी सर्कल आर्क बनाती है, इसको पामर आर्च कहते हैं, जो रेडियस का एक्सटेंशन है। अब यहाँ पर जो आर्टरी है वो हमें दो जगह पर बंधी हुई मिलती है, एक वहां पर जहां वो पियर्स करके ऊपर आती है और दूसरी वहां जहां ये रिस्ट बैंड में अटकती है। उसके नीचे फ्लैट सरफेस ऑफ रेडियस है, दिस इज द मोस्ट सुपरफिशियल आर्टरी ऑफ द बॉडी। Rather, in other words, it is the only subcutaneous artery of the body. Lower one third of the radius, radial artery, is the only subcutaneous part of the artery in the body. दूसरी artery जो है हमारी सब उसके नीचे बीच में fat आएगा, fascia आएगा, सब कुछ आएगा, पर यह हमें 40 mm का पूरा टुकड़ा देती है, एक लाइन वाला, जो आप try करके देखो, इसको हिला कर देखो, हिलती है क्या? नहीं हिलती। आप इग्वाइनल हिला सकते हो, पॉपलेटियल को हिला सकते हो, इसको हिला नहीं सकते, ये टाइट है दोनों के बीच में, स्ट्रेट लाइन में है, बॉडी सरफेस के ऊपर है और सबक्यूटेनियस है, इसलिए यहां ऐसे ही नहीं कहा होगा उन्होंने, उन्होंने काट कर देखा होगा यार खाली यहां ठीक है, यह जगह ठीक है, यहां पर नाड़ी ठीक लगती है,
तभी यहाँ दाढ़ी परीक्षा, वरना तो कहीं भी कर सकते थे ना, मना थोड़ी है। आज दाढ़ी परीक्षा का आधुनिक रूप आता है। अगर आपने फंडोस्कोप किसने किसने आपने फंडोस्कोप करते होगे ना, फंडोस्कोप एक फिजिशियन के लिए कंपलसरी इंस्ट्रूमेंट में से एक है। तो हम फंडोस्कोप भी करते हैं पेशेंट की। फंडोस्कोप इज नथिंग बट द पल्स एग्जामिनेशन। हम आर्टरी को एग्जामिन करते हैं, वो विजिबल है। रेटिना इज नथिंग बट द एंटायर सेगमेंट ऑफ आर्टरी, रेटिनल आर्टरी अंदर आई और वो फैल गई तो हमें फंडस दिखता है। और अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आने के बाद ये फंडोस्कोप एक बहुत अच्छा शेप ले रहा है डायग्नोस्टिक। अगर आज से दो साल पूर्व, दो साल डेढ़ साल पूर्व लॉकडाउन के पहले सुंदर पिचाई का एक वीडियो बहुत बहुत बड़े पैमाने पे कॉमन हुआ था, गूगल फाउंडेशन डे पर उन्होंने गूगल के सीईओ, उनके जो गूगल की पेरेंट कंपनी एबीसीडी उसके भी सीईओ और उनका फाउंडेशन डे पर एक हर साल फाउंडेशन डे पे बोलते हैं, अक्टूबर में आता है, दो साल पहले उन्होंने ये बात कही थी कि गूगल हेल्थ $240 बिलियन इन्वेस्ट करने जा रही है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड डायग्नोस्टिक सिस्टम पर। और ये डायग्नोस्टिक सिस्टम का पहला ट्रायल पिछले चार साल से शुरू हुआ था शंकरा नेत्रालय में चेन्नई में। और क्या कर रहे थे वो, डॉक्टर्स को नहीं इन्वॉल्व किया, उन्होंने पैरामेडिक्स को ट्रेन किया, एक फंडोस्कोप डेवलप किया जो रखे आंख पर, अंधेरा हो, आंखें एनलार्ज करे पिपिल को और क्लिक करे, बस एक फोटो क्लिक करना था। ये फोटो क्लिक करने से रेटिना का फोटो आ जाता था और उसका एआई बेस्ड एनालिसिस किया गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस द्वारा एल्गोरिदम डेवलप करके एनालिसिस किया गया, उसको फॉलोअप किया गया और ये पाया गया अगर सटीक रूप से फंडोस्कोपी करते हैं तो आपको फ्यूचर में होने वाले, आज से चार या पांच साल के बाद होने वाले डायबिटीज का, हाइपरटेंशन का, इस्केमिक हार्ट डिजीज का, कैंसर का आता पता लग सकता है। ये दो साल पहले की बात है, आज तक क्या हुआ भगवान मालिक, कितना आगे गया होगा नहीं मालूम, क्योंकि गूगल सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनी और अंधाधुंध पैसा, हमारा जीडीपी है उससे भी ज्यादा पैसा उस पर डाल रही है। तो आर्टरी एग्जामिनेशन का नया सिस्टम, एआई बेस्ड विजिबल सिस्टम। हम लोग नाड़ी परीक्षा करते हैं तो हम लोग सिर्फ स्पर्श करते हैं नाड़ी पे, फिर से रखिए उंगली नाड़ी पे, क्या स्पर्श करते हैं हम, और इसमें वेरिएशन कैसे करें, दो सवाल होने चाहिए, हमें स्पर्श में मिलता क्या है और इसमें वेरिएशन करें तो कैसे करें, क्या मिलना चाहिए हमें। सुनीत जी क्या मिलना चाहिए सर, प्रेशर, प्रेशर सर, प्रेशर, सिर्फ प्रेशर मिलेगा, प्रेशर के वेरिएशंस होंगे सर, क्या क्या वेरिएशंस होंगे, एवरीथिंग, इट कैन बी एवरीथिंग दैट योर टेक्टाइल परसेप्शन कैन टेक ओवर, यस सर। अब इसमें हम कौन से बात को देखते हैं, हम सही में हम लोग कहते हैं कि हम दोषों को देखते हैं, दोषों को देखते हैं, दोषों को देखते हैं, हम दोषों को नहीं देखते। दोष अमूर्त द्रव्य है, दोष ये अमूर्त द्रव्य है, तो हमको द्रव्य कैसे मालूम पड़ेगा, अमूर्त है वो, उसको मूर्तत्व नहीं है, तो हमें दिए इनका आता पता कैसे चलेगा, उसके कर्म के वजह से, गुण और कर्म के वजह से, यत्राशिता कर्म गुणा कारणम समवाय यत्त द्रव्य। तो हमें ये द्रव्यत्व मालूम पड़ने वाला है उनके गुण और कर्म से, और हम गुण कौन से देख सकते हैं, नहीं
देखो उनका एक गुण है परापराधि गुण, परापरत्व संयुक्त विभागम तो प्रथम परिणाम मथा पीछे, ये तो नहीं देखते, आत्मगुण नहीं देखते, हम देखते हैं सिर्फ शारीर गुण, शीत उष्ण वगैरह, हम सिर्फ देखते हैं शारीर गुण, शारीर गुण, गुरु मध्य हिमस्निग्ध रक्त सांद्र मृदु स्थिरा गुणा सूक्ष्म विशदा, ये जो 10 पेयर्स है वही देखते हैं और उसके तरतम भाव से देख सकते हैं, इसके सिवा नाड़ी में और कुछ नहीं देख सकते, और इन गुणों के आधार पर हम निर्णय करते हैं कि उसकी गति क्या होगी, क्योंकि गुण है, गति भी तो हमको गुण के माध्यम से मालूम पड़ती है, गुण के माध्यम से हमको दोष मालूम पड़ते हैं, पर अभी हमको एक गुण ढूंढेंगे कैसा, बड़ी समस्या है, वो समस्या वहां है इन गुणों को ढूंढना, रखिए जरा उंगली कौन सा गुण नजर आता है देखो तो सही, कुछ तो गुण नजर आता है, वो कितना फैला है इससे हमको स्थूलत्व का पता चलता है, कितना तेजी से जा रहा है उससे चलत्व का पता चलता है, कितना भरा हुआ है इसके काठिन्य का पता चलता है, वो अगर पूरे तरीके से लगता है तो उसके गुरुत्व का पता चलता है, शीत उष्ण का पता चलता है, स्निग्धत्व रुक्षत्व का पता चलता है, अब इसको देखने का कैसा, समझने का होगा तो क्या करने का, बहुत सिंपल आइडिया है, बहुत सिंपल, ये सोमेंद्र जी ने बताया, ये आइडिया मेरा नहीं है, ये आइडिया पूरे पूर्व मिश्रा सर का है, कंडोम लेना, सरकारी अस्पताल में वैसे भी फ्री आते हैं निरोध, और उसमें अलग अलग फ्लूइड भरना, अलग अलग टेम्परेचर का भरना, जैसे केरोसिन भर दिए या पेट्रोल भर दिए तो हमें विषधत्व का पता चलेगा, घी भरा या तेल भरा तो स्निग्धत्व का पता चलेगा, दही भरा तो सांद्रत्व का पता चलेगा, गम भर दिया लिक्विड तो पिच्छिलत्व का पता चलेगा, टच किसको करना है, अलग अलग कंडोम भर के रखे 20, उनको फील करना है, तो हमें हमारी उंगलियां ट्रेन होगी उस स्पर्श को आइडेंटिफाई करने के लिए, आज हम आइडेंटिफाई इसलिए नहीं करते क्योंकि हमारे पास उसकी कोई स्मृति नहीं है, स्मृति इसलिए नहीं है क्योंकि हमने उस तरीके से नाड़ी कभी सोचकर देखा ही नहीं, मैं एक उदाहरण मेरे क्लास में अक्सर पूछता हूं, अक्सर श्रीकांत सर अनम्यूट करिए ना प्लीज, हम लोग चर्चा कर रहे हैं, वैसे म्यूट सिर्फ पीछे बैकग्राउंड में साउंड होगा तो ही म्यूट करिएगा, ओके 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 ओके, आप कितने तरीके के पायसम खा चुके हैं, नंबर ऑफ टाइम्स, नहीं कितने टाइप्स के, लॉट ऑफ सर, मूंग अंडा से बैम्बिनो राइस मिल्क एंड दिस थिंग्स, या वी हैव एज यूजुअल ह्यूज नंबर, ओके श्योर फॉर दैट, पर्टिकुलर पायसम इन योर माउथ, विल यू बी एबल टू आइडेंटिफाई इट, या श्योर श्योर, पर मैं अगर आपको बाम्बू शूट कुक्ड इन मिल्क पिलाऊं तो आइडेंटिफाई कर पाओगे,
No, no, I did not get it, sir. Can you? Two bamboo shoots cooked milk. No, I have never tasted, so I cannot identify. You have very categorically said you have never tasted, so you cannot identify. Yeah, yeah. If you have tasted it, you could have identified it. Definitely. So this is barabar hai ye. Sahi. हाँ सुखबीर भाई यस सर योर यस हम जो बस वी डोंट हैव द स्मृति दे कैन वी कांट रिकॉग्नाइज दैट पिंडी खाली है तो ये पिंडी अमृतसर से आई है जम्मू से आई है और लुधियाना से है सभी का पता चलता है कि नहीं चलता है तो पिंडी ही पर वो अलग अलग मैं हमारे यहाँ पे तो इतने एक्सपर्ट स्टूडेंट थे मेरे क्लास में तो जो जिलेबी खाकर बताते कौन से हलवाई के वहां से आई मैं भी था उनमें से अरे यार ये तो लच्छू राम की जिलेबी है वहां से लाई अरे हर एक का अपना जिलेबी होता है वी आर एबल टू आइडेंटिफाई रादर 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 हमसे ज्यादा एक्सपर्ट्स होते हैं टी टेस्टर्स और वाइन टेस्टर्स सर इवन कॉफी टेस्टर्स ये जो टी टेस्टर्स होते हैं वो अब कलकत्ता में मैं एक बार गया था अलग अलग 60 कप रखे हुए थे उसमें वो काला भरा हुआ रखा था एक घूट लेना फूंक देना उसको मार देते थे और उन्हीं उन्होंने जो ग्रेडेशन किया है उसी ग्रेडेशन से चाय की वैल्यूएशन होती है सेम चीज मैंने यूरोप में बहुत बार देखी मैं अक्सर पढ़ाने जाता हूँ यूरोप में ये नाड़ी परीक्षा मेरे को दुनिया भर में लेके गई उसमें से यूरोप बहुत बार जाना होता है और वहां पर सब जगह पर मैं मेरा पसंदीदा काम है वाइन टेस्टिंग को जाना बहुत पसंद क्योंकि यहाँ तो अलग अलग वाइन टेस्ट करने को मिलती है वहां के लोकल चीज मिलता है खाने को मैं वहां जाके वाइन टेस्टिंग कॉम्पिटिशन में जब जाता हूँ एक चीज देखता हूँ लेबल को कवर किया हुआ रहता है वो लोग लेते हैं पीते नहीं है मुंह में घुमाते हैं थूक देते हैं कौन से साल की है कौन से एरिया की है वो कौन सा ब्रांड ग्रेप्स का है और वाइनर कौन है ये चारों चीजें आइडेंटिफाई करते हैं हमको किसी को आसो वारिश पिलाकर आप बता सकते हैं ये झंडू का है ये डाबर का है ये बैद्यनाथ का है क्योंकि हम उस तरीके से अपने आप को ट्रेड नहीं करते हैं अगर हम करे होते तो हम कह सकते यार यार ये तो सारस्वत रिश्ते तो एबीएस का दिखता है ये सीताराम का है हम में से रस शास्त्रीय भेषज कल्पना वालों ने इतना एक्सपर्ट होना जरूरी था सुन के बतावे किसने बनाया अर ये तो निनाद का है क्योंकि हर एक हलवाई की छाप अगर मिठाई पे पड़ती है तो हर एक रसशास्त्री की छाप उस दवाई पे भी पड़नी चाहिए हम रेसिपी तो बनाते हैं पर हमारे लिए प्रॉब्लम क्या है कि हम उसकी स्मृतियां नहीं जतन करते नाड़ी परीक्षा में भी दिक्कत वही आती है हम इनकी स्मृतियां जतन नहीं करते हम इनकी स्मृतियों को एक स्वरूप नहीं देते जिसके तरीके से हम उसे आइडेंटिफाई कर सके हमें कोई सिखाता भी नहीं है बहुत अनफॉर्चुनेट है नाड़ी परीक्षा की जितनी भी किताबें बाजार में उपलब्ध है आज के तारीख में मुझे एक बात बड़ी प्रकर्ष से ध्यान में आई है सब जगह पर जितने भी ग्रंथ अवेलेबल है मेरे पास 16वीं सदी से लेकर सभी ग्रंथ है तो मैंने एक चीज बड़ी बड़ी मार्क की है आप लोगों ने की है कि नहीं मुझे पता नहीं जरूर की होगी आप लोग सब इतने विद्वान लोग हो उसमें दोषों के बारे में बताया है पर कभी भी व्याधि के बारे में नहीं बताया कि वात रक्त की नाड़ी ऐसी होगी प्रमेह की नाड़ी ऐसी होगी रक्त पित्त की नाड़ी ऐसी होगी क्यों बोला आपको क्या लगता है मनसुख सर क्यों नहीं बताया होगा सर इतना वात व्याधि भी 80 प्रकार के हैं तो 80 प्रकार का वो डायग्नोसिस कैसे कर पाएंगे क्यों नहीं कर पाएंगे तो वो मुझे
मुझे नहीं पता चला व्याधि का, नाड़ी के बारे में नहीं बताया उन्होंने, बाकी रोग बाकी चीजों के बारे में बताया है आपको, बारे में नहीं बताया, उसका कारण बताता हूँ मैं आपको। नाड़ी ये एवर चेंजिंग है, आप अपनी नाड़ी अभी इतनी देर पहले से देखी थी एक बार, अभी फिर से देखो, देखो अल्टर हुआ है क्या, ये चार घंटे में 10 बार अल्टर हो जाएगी आपकी नाड़ी। एक ही उंगली से स्पर्श करो ना, ध्यान में रखने को आसान है कंपैरिजन के लिए। फिर भी नाड़ी से निदान आसानी से करते आता है जी सर, नाड़ी से निदान करते आता है, निदान से नाड़ी नहीं करते आती। ये रक्त पित्त की नाड़ी है, ये फलाने ढिकने की नाड़ी है, ऐसा नहीं कह सकते, पर नाड़ी देख लिया तो आपको पता जरूर चलता है इसके रक्त पित्त दोनों बिगड़ गए हैं, तो आप निदान की तरफ जा सकते हैं। कैसे हम बताएंगे आपको, वो सबसे आसान है, 2 घंटे में मैं सिखाऊं तो आप भी तो सीखेंगे पर उसके पहले जो समस्या है वो हम सबके सामने रखते हैं, जो मुझे जो ध्यान में आया पढ़ाते पढ़ाते वो हम शेयर करते हैं। तो बहुत आसान है नाड़ी परीक्षा, जितने आसान परीक्षा और कुछ नहीं है, मैं बहुत कॉन्फिडेंट के साथ कहता हूँ। 30 साल पढ़ाने के बाद, 50,000 लोगों को पढ़ाने के बाद कहता हूँ कि नाड़ी परीक्षा जितने आसान पद्धति कुछ नहीं है, और फिर भी सबसे डिफिकल्ट लगती है सबको, जैसे आयुर्वेद जैसे आयुर्वेद की चिकित्सा। आयुर्वेद नहीं है डिफिकल्ट, मालूम है क्या आयुर्वेद, मैं आपको बात बताऊं, हमारे गुरुजी कहते हैं पद्मश्री गुरदीप सिंह सर, मैं उनका शिष्य हूँ और ठीक शिष्य हूँ सर के साथ बड़ा प्रेम रहा, तीनों साल फर्स्ट भी आया था मैं, फर्स्ट ईयर में फाइनल में, एंट्रेंस में फर्स्ट ईयर में और फाइनल में गोल्ड मेडल वहां का चिकित्सा का मेरे पल्ले दिया है उन्होंने। गुरदीप सिंह सर अक्सर कहते हैं, आपको समझाओ, चिकित्सा वैद्य नहीं करता, चिकित्सा शरीर खुद की करता है। चरक विमान अध्याय 4 व्याधि तत्व परिज्ञानम वेदनायाश्च निग्रह एतावत् विशेषं कार्यं न वैद्यर् प्रभुराज। शरीर आत्रेय पुरुषो आत्रेय को पूछा अग्निवेश ने कि भाई जब वो अपने आप ठीक करने वाला है तो हमारी क्या जरूरत है, जब वो अपने आप ठीक करने वाला है तो हमारी क्या जरूरत है, तो उसके जवाब में उन्होंने ये कहा व्याधि तत्व परिज्ञान वेदना यास्त निग्रह एतावत् विशेषं कार्यं न वैद्यर् प्रभुराज। इसका मतलब उनको ये ज्ञात था कि अपने आप ठीक होता है, अपने आप ठीक होता है, हमारी दवाइयां जो है वो कैटलिस्ट के रूप में काम करती है ठीक होने की प्रक्रिया को, और हमें कैटलिस्ट कौन सा इस्तेमाल करना है वो हमें अलग अलग परीक्षाओं से पता चलता है, वरना वही ज्वर त्रिभुवन कीर्ति से भी जाता था, वही ज्वर महासुदर्शन से भी जाता है, वही ज्वर आनंद भैरव से भी जाता है, वही ज्वर मुस्ता परपटक क्वात से भी जाता है, वही सुकुमारम कषायम से भी जाता है, वही इंदुकांतम से भी जाता है। अरे ये ज्वर है क्या, खेल है, सभी से जाएगा, संप्राप्ति भंग होनी है तो एक सिस्टम से होनी चाहिए, जिस तरीके से संप्राप्ति घटित हुई उसी तरीके से संप्राप्ति टूटनी चाहिए, पर हम सब दवा देते हैं। और इसलिए देखो हमारे यहाँ पे हम क्या कहते हैं, पॉली हर्बल कॉम्बिनेशन, कितने वैद्यों को आपने देखा है जो सिंगल एक हर्ब उठाकर दिया और उससे सब पेशेंट की ट्रीटमेंट एक एक हर्ब देकर करता है, रेयरली, कभी कभार बाय चांस गोटी मारी और लग गई वाली स्टोरी होगी, पर सिलेक्शन कर सिंगल हर्ब देकर ट्रीटमेंट करते आनी चाहिए, क्योंकि हमारे पास रस भेदीय 63 है और मात्र उतने ही दोष भेदीय है, तो हम 63 में खेल सकते हैं, अब 63 आइटम हमारे पास हो तो 63 में से दवा हो सकती है, पर होती नहीं है, हम पॉली हर्बल कंपाउंड इस्तेमाल करते हैं क्योंकि हमें वो पूरी प्रक्रिया का टोटल में अंदाजा नहीं है कि होता क्या है एग्जैक्ट, हमें मोटा मोटा अंदाजा है, और मोटा मोटा अंदाजा हमें त्रिदोष के कारण है, इसलिए आयुर्वेद की जितना आसान चीज कुछ नहीं है, या तो वात बड़ा होगा या घटा होगा, पित्त बड़ा होगा या घटा होगा, कफ बड़ा होगा या घटा होगा, 3 तो चीजें होनी है,
और क्या होना है, जो घटा है उसको बढ़ाओ, जो बड़ा है उसको घटाओ। आयुर्वेद शास्त्र के सिद्धांत सूत्र स्थान के पहले अध्याय में दिए पूरे, वहां चिकित्सा खत्म होती है, वृद्धि समानी सर्वेशम विपरीता ही विपरीत, और हम इससे अलग कुछ नहीं करते ट्रीटमेंट में। पर यही गणित अगर हम नाड़ी परीक्षा को लगाना चाहे तो मैं बताता हूं आपको उदाहरण कैसे बदल होता है। प्रतिशय का रुग्ण है, सामान्य रुग्ण है प्रतिशय का, और नाड़ी में आपको उष्णता लगती है, आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ऐसे स्थिति में आपने गलती से भी त्रिभुवन कीर्ति का प्रयोग नहीं करना है या नागगुटी का प्रयोग नहीं करना है, नाड़ी उष्ण लग रही है, भले प्रतिशय का रुग्ण हो, वहां पर आपको लघु सूत्र चक्र का प्रयोग करना पड़ेगा। नाड़ी में से आप चिकित्सा की तरफ कैसे जाते हैं, रुग्ण प्रतिशय का है और उष्ण नाड़ी लगती है, तो उसमें पित्त प्रकृति के साथ उष्णता ऑलरेडी बिल्ट इन है, वहां पर अगर हम त्रिभुवन कीर्ति का प्रयोग करेंगे तो वो और अधिक रुक्ष करेगा और उसे तकलीफ देगा। वहां पर हमको शुद्धि युक्त लघु सूक्ष्म का प्रयोग करना पड़ेगा, जो पित्त को भी कम करेगा और प्रतिशय को भी कम करेगा। वैसे ही अतिसार में अगर हमें गुरुत्व पिछलत्व लगता है नाड़ी में, मैंने इसलिए कहा कि हमको ढूंढना क्या है, हमको ढूंढना गुण है, हम ढूंढने को जाते हैं दोष। नाड़ी परीक्षा में सबसे बड़ी गलती अगर हम करते हैं तो हम ढूंढने को जाते हैं नंबर एक पे रोग और दो नंबर पे दोष, और दोनों मिलते नहीं है, दोनों मिलते नहीं है, इसलिए हम कहते हैं कि नाड़ी परीक्षा डिफिकल्ट है, क्योंकि हम वहां वो चीज तलाशने जाते हैं जो है नहीं, और जो है उसको नजरअंदाज कर देते हैं। एक बड़ी अच्छी कविता है, आप सब लोगों ने सुनी होगी, पल्लवी महाजन की, सकुन की तलाश में मैं फिरा इधर उधर, सकुन की तलाश में मैं फिरा इधर उधर, पर जहां छिपाता वो गई नहीं वहां नजर, पर जहां छिपाता वो गई नहीं वहां नजर। सोचता रहा यही कि एक दिन मिलेगा वो, जब सभी मिले मुझे तब हाँ दिखेगा वो। नाड़ी में एग्जैक्टली हम यही करते हैं, हम जाने ढूंढने को जाते हैं रोग जो वहां है नहीं, ढूंढना क्या है। और एंड में वो कहती है कवियत्री, बड़ा मस्त शब्द है, मैं ये नाड़ी परीक्षा में अक्सर इस्तेमाल करने का मन करता है मेरा, तिरगी में तो तू रहा तो मैं तुझे दिखा नहीं, तिरगी में तो तू रहा कि मैं तुझे दिखा नहीं, तो तिरगी को काट दे रोशनी को साथ ले, अब सकून को खोज मत क्या सकू है जान ले। नाड़ी परीक्षा में रोगों को दोषों को मत ढूंढो, नाड़ी क्या है वो जान लो, तो बाकी आसान है। नाड़ी में हमको देखना है गुण और सर्वांगीण गुण देखने हैं, हमको शारीरिक गुणों का अंदाज करना पड़ेगा, तब जाके हमको दोषों का अंदाज अपने आप हो जाएगा। अगर मुझे मिलता है लघु है, चल है, रुक्ष है, खर है, तो बात है, पिच्छिल है, स्निग्ध है, गुरु है, शीत है, कफ है, उष्ण है, तीक्ष्ण है, सस्निग्ध है, उसका रस तो नहीं ले सकते, तो हमें पित्त का ज्ञान हो जाएगा। तो अगर हम नाड़ी परीक्षा को हम किस तरीके से ढूंढते हैं, ये प्रक्रिया को बदलना पड़ेगा। प्रक्रिया किधर, प्रक्रिया एक ही है उंगली रखने की, उसमें कोई बदलाव नहीं है, प्रक्रिया मात्र उंगली रखने की है, पर उंगली में से देखना क्या, इसके तरफ अलग नजरिए से देखना पड़ेगा। और ये बड़ा शास्त्र सिद्धांत तो सिद्ध है, हम वही देखते हैं जो देखना चाहते हैं, हम मात्र और सिर्फ वही देख सकते हैं जो हम देखना चाहते हैं। जब हम देखना चाहने की प्रक्रिया को बदल डालेंगे
कोई नया पदार्थ आपके मुंह में दिया, बिल्कुल नया, हम छोटा टुकड़ा लेंगे, पहले तो सीधा खाएंगे क्या? कोई नई चीज आपके हाथ में दूं मैं शिवराम जी, तो आप उसको तुरंत उठा के मुंह में डाल दोगे? मैं दूंगा तो शायद डाल भी दोगे, पर अगर आपको कोई आपको बोला गया टेस्ट करना है तो आप क्या करोगे उसे? पहले तो ऊपर नीचे से सब तरीके से देख लोगे, सूंघोगे, स्मेल तो ठीक आ रही है, हाँ, फिर उसको तोड़ के देखोगे, आवाज भी ठीक है, फिर एंड में एक छोटा सा टुकड़ा मुंह में डाल के थोड़ा सा जबान पे लगा के देखोगे कैसा लगता है, कड़वा तो नहीं है, हाँ नहीं है, थोड़ा मीठा लग रहा है, फिर मुंह में डाल के देखोगे, गुड, और एक बड़ा टुकड़ा लगा के देखोगे, और फिर उसको आइडेंटिफाई करने की कोशिश करोगे, हाँ इसमें तो पिस्ता नजर आ रहा है, मीठा मीठा भी है, कुछ तले हुए फ्लेक्स भी है, ये तो घी की भी स्मेल आ रही है, अरे ये तो बकलावा है, दिस इज हाउ वी डायग्नोस व्हेन वी आर ईटिंग, द सेम वे हैज टू बी फॉलोड फॉर पल्स, वी हैव टू फील द पल्स नॉट द दोषास, आप किसी को भी पूछोगे नाड़ी में क्या देखना है तो हम कहेंगे दोष देखना, गति देखना है, नहीं हमको नाड़ी देखनी है, नाड़ी परीक्षा मूलभूत नाड़ी की परीक्षा है, और सेकेंड पार्ट में वो नाड़ी द्वारा रोग और रोगी की परीक्षा, नाड़ी परीक्षा का अगर व्याख्या करने को नाड़ी से परीक्षा है, नाड़ी परीक्षा जो हम नाड़ी की परीक्षा करेंगे वो नाड़ी परीक्षा है, और नाड्याधारेण परीक्षा है, नाड़ी परीक्षा नाड़ी के आधार पर जो हम परीक्षा करते हैं, तो परीक्षा किसकी करेंगे? शास्त्र के आधार आदेश है, मेरा नहीं है, आतुरम परीक्षित, परीक्षा किसकी करनी है? आतुर की, आतुरम परीक्षित। दूसरी व्याख्या देखते हैं हम, रोगाक्रांतस्य शरीरस्य स्थानमाष्टानि परीक्षित, यानी जो रोगाक्रांत है उसके शरीर की परीक्षा करनी है, तो हमें रोग के जो क्रांत शरीर है उसकी परीक्षा करनी है, उसमें आठ स्थान की परीक्षा करनी है, और वो आठ स्थान है नाड़ी मल मूत्र जिह्वा शब्द स्पर्श रूप आकृति, करेक्ट? ये आठ स्थान पे हमने परीक्षा किसकी करनी है? बहुत भाई मुझे कभी कभी बड़ी खौफ होती है, मैं अंडर ग्रेजुएट में पढ़ रहा था, जो गुरुजी हमें निदान पढ़ाते थे, अब गुरदीप सिंह सर के हाथ में, सीपी शुक्ला सर के हाथ में, एमएस शास्त्री सर के हाथ में, बघेल सर के हाथ में, जब उनके अंडर से थापड़ मार मार के निकाला बाहर उन्होंने, तब पता चला कि हमको स्कूल में जो आयुर्वेद कॉलेज में जो पढ़ाया गया था वहां कहां गड़बड़ थी, वो हमको कहते हैं कि दसवीं परीक्षा, क्या सही में दसवीं है वो? सुखबीर जी, क्या दसवीं परीक्षा है? दुष्यम देशम बलम कालम प्रकृति आनलम वयः सत्व सात्वम तथा आरंभ परीक्षा है? नहीं है, दशविद नहीं है, अनंतविद है। आतुरम परीक्षित प्रकृतितया विकृतितया, पहले तो दो ग्रुप कर डाले, दस दस दोनों ग्रुप में डाले तो बीस तो हो गई, और उसके एंड में कहते हैं अवस्थाश्च पृथकम विदाः, हर एक के अपने अपने अवस्था में पृथक पृथक विचार करना चाहिए। कितनी हो गई? दस में कहां काम होता है? ऊपर कहते आतुरम परीक्षित प्रकृतितः विकृतितः, और नीचे फिर से कहते दुष्यम देशम बलम कालम प्रकृति, तो ये प्रकृति और वो प्रकृति में कंफ्यूज होता है बच्चा, परेशान, वो कहता है यार ये दो दो बार प्रकृति में, प्रकृतिस्थ प्रकृति क्या है, विकृतिस्थ प्रकृति क्या है, मतलब इसका जवाब मेरे को किसी ने नहीं दिया। विकृतिस्थ प्रकृति क्या हो सकती है? क्या विकृति की भी प्रकृति होती है? और ये समस्या हर बार आती है नाड़ी परीक्षा करने में, जैसे कि क्रॉनिक डिसीजेस होते हैं, डायबिटीज जैसे, उसमें हम नाड़ी परीक्षा करते हैं, क्या मुझे वो हर बार विकृति में मिलती है?
क्या डायबिटिक का पेशेंट 24 आवर्स 365 डेज 24/7 365 विकृति में होता है? क्या लगता है आपको? आप सब लोग प्रैक्टिशनर हो, काय संप्रदाय के सदस्य हो, तो आपको काया तो है ही हमारा मेन। क्या 24 घंटा वो कैंसर का पेशेंट 24 घंटा कैंसर में, हाइपरटेंशन का पेशेंट 24 घंटा हाइपरटेंशन में होता है? नहीं होगा, मुझे नहीं लगता है होता होगा, इम्पॉसिबल है। उसको विशिष्ट काल में जैसे ही दोष को बल मिलेगा उसके रोग की लक्षणों में वृद्धि होती रहेगी, और यह मेरे ख्याल से प्रकृति की विकृति की भी प्रकृति है। हर विकृति की अपनी एक प्रकृति बननी चाहिए, और उसकी विकृत अवस्था में अभी देखो उन्होंने कहा, फिर से एक बार गिनिए, दुष्यम देशम बलम कालम प्रकृति अनलम वयाहा सत्व सात्म्य और आहार, इसमें दोष किधर है? तो जो है ही नहीं उसकी परीक्षा हम करना चाहेंगे, इसलिए नाड़ी परीक्षा में हमको दोष ढूंढने पड़ते हैं उनके गुणों के और कर्मों के आधार पर, नाड़ी में होने वाले बदलावों के आधार पर। नाड़ी में दोष नहीं दिखेंगे, दुष्य दिखते हैं, दुष्यम देशम बलम कालम या अस्त स्थान में। और इसके आगे और जाकर वो किससे करना है परीक्षा, तो उन्होंने तीन विधा कही, देयर आर थ्री टूल्स, दर्शनम प्रशनम प्रश्न। पर आगे जो लगा के रखा है चाबी वो ज्यादा डेंजरस है, दर्शनम प्रशनम प्रश्नैर वा। उन्होंने ये नहीं कहा दर्शनम च स्पर्शनम च प्रश्नैश्च परीक्षित ही रोगिणाम, यानी आपको हर पेशेंट में दर्शन भी करना है, स्पर्शन भी करना है, प्रश्न भी करना है, और उसमें मिलने वाली हर चीज को आइडेंटिफाई करना है, दशविध को या त्रिविध अष्ट स्थान को नहीं, इसमें से जो एप्रोप्रिएट हो उसका प्रयोग करना है, जो एप्रोप्रिएट हो, तब जाके हमारी परीक्षण परीक्षा पद्धति सटीक होगी। वैसे नहीं करेंगे तो वो सटीक हो ही नहीं सकती नाड़ी परीक्षा, इसलिए हमको कभी कभी दिक्कत देती है। हम नाड़ी परीक्षा दर्शन परीक्षा से करते हैं क्या? जैसा मैंने उदाहरण दिया था आपसे, हम नाड़ी परीक्षा दर्शन परीक्षा से करते हैं, विजिबल एवोर्टिक पल्सेशन दिखा, दर्शन परीक्षा हुई तो दर्शन से भी होगा। पेशेंट को आप बार बार पूछते हैं पाल्पिटेशन होता है क्या? तो पाल्पिटेशन इज अ फीलिंग विच इज नेवर ऑब्जर्व बाय टच, इट्स अ क्वेश्चनेबल आंसर। वो क्योंकि व्हेन यू आर फीलिंग द हार्ट बीट दैट इज कॉल्ड पाल्पिटेशन। When the patient is feeling the heart is beating, then it is palpitation. अभी भी हमारा हार्ट तो बीट कर ही रहा है ना, ऐसा है क्या मेरा हार्ट बीट नहीं कर रहा है पर मुझे फील नहीं हो रहा है, तो मुझे पाल्पिटेशन नहीं है। जब मुझे फील होना शुरू होगा तब पाल्पिटेशन है। मतलब नाड़ी परीक्षा प्रश्न से भी करते हैं और दर्शन से भी करते हैं, पर मेजोरिटी नाड़ी परीक्षा जो है वो स्पर्श से करते हैं, और स्पर्श से करते हैं इसलिए वो टेक्टाइल परसेप्शन है, वो टेक्टाइल परसेप्शन हमको अलग अलग सिस्टम से देखना पड़ेगा। सिर्फ प्रेशर नहीं है, रखिए फिर से नाड़ी पे उंगली, उल्टा रखे सुखबीर जी, ऐसा रखेंगे तो तर्जनी ऊपर जानी चाहिए। देखो मैंने हाथ कैसा रखा है, ये आसान तरीका है खुद की नाड़ी देखने का। हाँ, खुद की नाड़ी देखने का ये सबसे आसान तरीका है। पेशेंट की नाड़ी हम कैसा भी देख ले, खुद की नाड़ी देखने में ऐसा करने जाएंगे ना, देखो मैं बताता हूँ क्या दिक्कत आती है। मैं ऐसा रखता हूँ हाथ तो मेरी 90 डिग्री में नहीं जाती है उंगली, और 90 डिग्री जानी है तो मुझे उंगली अंगूठा यहाँ लेना पड़ेगा, तो यहाँ दुखता है, इसलिए ये आसान तरीका है खुद की नाड़ी देखने का। सर, कैन आई हैव अ क्वेश्चन? प्लीज प्लीज, अरे आई एम नॉट अ सर, आई एम सर। वन थिंग आई वुड लाइक टू अगेन आस्क, वेदर वी कैनॉट identify the doshas by nadi? Of course we can.
because we have developed a small technique to teach pulse in the beginning of the classes, sir. Please tell us. If you allow me, I'll just take 2 minutes. Please, no, take as long as you want. You can correct me anytime. So usually we take the help of, because most of the students are trained well by teaching them to examine the rate, rhythm, and volume of the pulse. So this will be very easy to explain even doshic involvement of vat, pitta, and kapha. So if the rhythm, we'll ask them to identify the rhythm. So we can just see and we can identify whether it is regular or irregular. Absolutely. So when it is irregular, definitely this is amounting to vata more. And if it is regular, then we can think about kapha and pitta. A grosser classification. I'm not telling you the subtle classification. Second thing, the volume. So once it is classified like vata on one side and pitta and kapha on other side, next comes the volume. Volume we teach them morning, early morning when they woke up. Say they should finish their dinner by 8 o'clock. They should not be allowed to take anything during the night. And morning after attending to the vegas, then they need to check the pulse. That will be the base volume. Soon after taking the stomach full of food, we'll ask them to check the volume, and that will be the highest volume. So between this, whatever it is they can identify, that can be classified like medium, as we teach coast pariksha, like mrudu and krura. In between we bring out madhyama. So in this way, we'll ask them, if volume is high, then it amounts to pitta. Volume is very low, it amounts to kapha. So in the first stroke itself, they can identify the vata by rhythm, and they can put aside pitta and kapha to aside. And by observing the volume, they can go by pitta and kapha subclassification. So this is how we allow them to try to understand the doshas while testing the pulse. So kindly give your comments on this, sir. Sir, I disagree with your irregularity phenomenon. Yeah. Because even though if vata is on the high, it won't make the irregular pulse very difficult. Mm-hmm. Very impossible. Unless there is some kind of cardiovascular involvement. Getting irregular rhythm is impossible. So now you can take it to other way, which has been done very commonly. Yeah. That has been very well proved too. Yeah. The speed of the pulse, the rate. Higher the rate, vata. Moderate rate, pitta. Minimum rate, kapha. Yeah. Kapha nadi goes mandha mandha. Madhyama is pitta. And tivra chapala is vata. It has been in accordance with the Shastra Siddhanta and in accordance with the practice. Number one. Okay. Secondly, as you have said, very categorically, that the volume, kapha volume will be the maximum. Kapha will be more volume. Uh-huh. Volume will be, kapha will be more, the minimum will be vata. Okay. What about pitta? When you compare to pitta and kapha, rate, which will be higher side? It is kapha, invariably. Volume of the kapha will be always more. You can always check it. You check out, make groups of kapha prakriti people, pitta prakriti people, and vata prakriti people. And so prakriti is different, sir, again. Okay. The nadi. Nadi goes with the prakriti only, sir. Doshas are invariably, how do you identify dosha? How do we identify those prakriti? Prakriti, we have Shukra Solita Jivasa Yoga. Shukra Solita Jivasa Yoga. Yo Bhaveta Dosh Utkataha Prakriti Jayate Tena. So prakriti is predominantly been identified as the dosha dominance at the time of birth. And we understand that dosha dominance of that person remains constant throughout his life. Yes. That is why he is vulnerable to that particular diseases of that dosha. Yeah. So his prakriti, in his every part of body, including the nadi,
that dosha will be dominant. It has to be. There is no way out. It has to be, and which is very visible. That is what I said. As you are fortunate to be principal of the college, you have got a group, 500 students. Give them everybody an exercise. Recently, you did an exercise with CCRS, Prakriti analysis. Yeah. You already identified Prakritis. So yes. Group them. In Vata Pradhan, Pitta Pradhan, Kapha Pradhan, Vata Kapha, Kapha Vata. I'm using the other words. Not commonly been used in Ayurveda colleges. Vata Kapha, yani Vata Pradhan, Kapha Anubandha, Kapha Pradhan, Vata Anubandha, Pitta Pradhan, Kapha Anubandha, कफ प्रधान पित्तानुबंध वात प्रधान पित्तानुबंध पित्त प्रधान वातानुबंध एंड ऑल द थ्री दोषस टुगेदर सो यू गेट ऑलमोस्ट 10 वेरिएंट्स ग्रुप्स एंड देन आस्क देम टू फिल द पल्स दिस इज वेरी इजीली बीन मेड दिस डेज देयर आर टू पीपल वन इज हैदराबाद बेस्ड एंड वन इज बेंगलोर बेस्ड हैदराबाद बेस्ड इज मिस्टर बसवराज He has developed a machine called Nadiswara. It's an acoustic identification of the pulse. Acoustic. He is just putting a microphone on the pulse and try to hear the voice every pulse makes. It is very minimal. It goes to around 8 to 12 hertz, which human ear cannot hear. Yeah, below 20. Yeah. 20, we can't hear. Rather, below 25, we cannot hear. At our age, it is probably below 40. We are unable to hear. 50 plus, 55 plus, we stop listening to below 40. So, this is one. So, he has developed a machine. Second one is an app available, Ayurhythm. It's a Bangalore based guy. Ayurhythm is an app. And when we talk about the detailed reports, he uses the same words. The gati, then the thickness, hardness, these are all photographically be captured by front camera of your smartphone. Mm-hmm. Good, interesting. That is known as photoplethysmogram. So plethysma is artery. Nadi Pariksha in Latin is called plethysmography. And plethysmography is not a new thing. Plethysmography, the first machine was invented in 1734. So this is almost 300-year-old item, plethysmogram. They were used to put the machines, graphs, machines were available in Jamnagar, in Banaras. They were putting a pointer here and taking a graph on every pulsation. And then that graph was calculated and analyzed. An algorithm was developed for pulse analysis. Short-lived machine. Yes, sir. You are telling me something? Interesting, sir. Thank you. Thank you for the contribution. Actually, we started working with a project called Online Nadi Chip Project. Oh, wonderful. We have tied up with an engineering college. We are trying to give them the Ayurvedic Nadi data to them. So they will make a chip which can record all the observations made by the three fingers, what we call. Three fingers. And the entire data will be transferred in a digital form to the consultant. Yeah, only with three fingers. Now I tell you. This device will provide us all the raw data. We can analyze that, but as you are telling, whatever we want to look into, we can look into. Sir, now I've been working with IIT Mumbai for last 7 years. Okay. Okay. Since 2014. Sir. When the BETIC, okay. The Biomedical Engineering and Technology Innovation Center has been established by PMO across all IITs, I am attached to IIT Mumbai, BETIC department, as experts of Ayurveda and mentor for Nadi Pariksha machine. We have developed multiple machines. Now, in this last 7 years, what I have identified, the plethysmogram, that is what the Nadi Pariksha, making it in a graphical or digitalized form, can be done by multiple ways. Yes. One is endurance plethysmogram, where they put intruder
inside the artery and measure intravenous plethysmogram. Second one is photoplethysmogram. Is what we are using every day. Sensors. If you are using Apple Watch, Samsung Watch, or even a Fitbit band, if you are using any Fitbit band, they are using photoplethysmogram. But that is indirect photoplethysmogram. They put red or green laser inside and they take the reflection. So that is indirect photoplethysmography. This is what you have seen is direct photoplethysmogram. Not this. This is my smart stethoscope. Being working with IIT, some extra benefits you get clinically. One of them is this. This is Ayu Singh. Ayu? Singh. Singh, okay. It is a stethoscope which not only record your heartbeats and respiratory sounds, but analyze them and then do them. It's a smart stethoscope. 3M's is a Littmann's smart stethoscope. It's is available. Yeah. It is available, but it is costing 1,69,000 rupees. This is 14,000 rupees. How much? 14,14. Oh, four. you have availability for sales, sir? No, this is available with these people. I can share the number with you. Okay. I purchased one. Purchased one for me here and three others for my other three clinics. Okay. That's really interesting. This is now what is happening. One is this. Then third is very commonly what has been used. Pressure plethysmogram. That is Nadi Tarangini. Nadi Tarangini is nothing but the pressure plethysmogram. They put. How do you rate its utility, sir? Because we are using it in one project. With my understanding, this is a good machine. My understanding, what I am saying is, you remember this. With my understanding, how I analyze is not the way they analyze. I analyze it in a different way. So, because of some technical knowledge I got through IIT, I analyze it in a different way. So, I have Nadi Tarangini, Nadi Swara, Ayu Share, Ayu Rhythm, then Vita Pulse. Only Veda Pulse I don't have because I didn't like the machine. I had it, trialed it for some days and then gave them back. So now this is pressure plethysmogram. What we check is the thirst we get. Aap jo Subhir ji keh rahe the na, ki nadi mein hum pressure dekhte hain. Hum pressure nahi dekhte, hum thirst dekhte hain. Dekho aap, nadi pungli rakho. हमको जो थर्स्ट मिलता है वो देखते हैं. अगर प्रेशर देखना होता तो हमको पैसिव प्रेशर देना पड़ेगा उसको. एक्टिव प्रेशर देंगे तो पैसिव प्रेशर मिलेगा. वी गेट इज द प्रेशर प्लेथिस्मोग्राम. द फोर्थ वन इज व्हाट दे डू लाइक नाड़ी तरंगिनी डज. नाड़ी तरंगिनी डोंट पुट प्रेशर डायरेक्टली. इट मेक्स द एंटायर एरिया वैक्यूम्ड. अगर आप ये देखेंगे अपने तो आपके पास है मशीन तो यह वैक्यूम क्रिएट होता है एंड द एयर कॉलम इज मूव्ड एंड दिस इज द सिंपलेस्ट सेंसर विच मेजर्स द एयर कॉलम इन माय मशीन. इंटेलिजेंट मल्टी लेवल पल्स एनालिसिस टेक्नोलॉजी. वी यूज फोर सेंसर्स ऑन ईच फिंगर and then 12 sensors overall. Each sensor costed me 2 lakh rupees. So that can give me the movement of that pulsation. This don't give the movement. Imagine what happens when that bolus comes in. Aap nadi pe ungli rakho na sir. Nadi pe ungli rakhenge to ek cheez aapko mehsoos hogi. Something is hitting you and then going down. It has to hit and go down. Because of the pressure of the artery and the blood bolus, there is a wave which is created. It's an artificial wave which is created inside the arteries. And we get the wave. And that wave has to be identified. And that wave has got multiple characters. Aap mujhe baat bataiye. Can that thrust be only on one side?
it is impossible. It's a tube. So everything is going in, will enlarge from all the four sides. Shoot your fingers. We are feeling the upward thrust very dominantly. But if you keep it quiet, you can always feel the transfer thrust also. That gives you the volume of the pulse. That gives you the volume of the pulse. As you have said, the base is in the morning and after food, it is maximum. Please check your pulse at least 10 times after food. The flow goes to the GI tract immediately after food. So peripheral flow is lower down. So it cannot be maximum. And that is why immediately after waking up, immediately after food, immediately after exercise, immediately after bath, and immediately after sex, the pulse examination is banned. You cannot have correct observation in this time. Rather, Bhavaprakasha said once, if you had sex in the night, if you had good sex in the night, ejaculative intercourse, then in morning, your pulse is like Agnishikha. Bhavaprakasha, not me. Bhavaprakasha said this. So understanding is in the morning hours. Rather, how can you identify the volume is, keep your fingers. Press it hard. So your pulsations will be stopped. Slowly release it. Go on the top till you feel the pulsation. Feel the distance. The halfway. Halfway is the baseline. Halfway is the baseline. So you can identify +2, -2 in the pulse. So that will give you more better understanding. Sir, unmute it, please. You are muted. Yeah, no, because the sounds may disturb. That's the reason. Sir, which one will be +2? I mean, internal or external? So when it's all, we it is the internal movement which we are feeling externally. It is the internal movement which we are feeling externally. We cannot go internally. So when you are feeling the pulse like this, keep your fingers, press it hard, it will stop. Pulsations will be stopped. Yeah. Then slowly go up. The pulsation will restart. Yeah. And then there is a point where you are not pushing it, but still you are getting some pulsation. So now when you are examining the pulse, you have to just keep the pulse halfway. Keep the pulse halfway. And then measure the volume, how much volume it has been touching or how much intensity it is touching your fingers. That gives you +3, +2, +1, 0 is the baseline, -1, -2, -3. Volume, how we can identify minus, sir? I cannot understand that. I tell you, sir. When you are feeling it upward, right? Now you have to press it to the midway. Now every finger of yours is getting some pulsation. It is, yes, not all equal on all. No. So it is different. Different. At some finger, you might not be feeling pulsation at all. Yeah. Press that little down. Can you start feeling the pulsation? Yeah. How much down you go? So if you are going beyond 75%, it is -3. If you are going beyond 50%, it is -2. If you are going beyond 25%, it is -1. Now I understand. It is how you press. Yeah. It's all, it has to be very cautiously to be done. Yes, I do understand. This I don't teach, sir. Remember, this I don't teach. Thank you. We are fortunate. No, it is our family. That is what I am very categorical. Till today, we have never discussed anything on Kai Sampradaya about pulse. Everybody asked me, why don't you tell us something in the Kai Sampradaya? Can you repeat it again? What?
Sir, just we are pressurizing the pulse. So it's don't make it difficult. It is not difficult. Yeah, it is not at all difficult. Remember, keep your fingers on the pulse. Press it hard. How much pressure you have to put in to stop the pulsation is the pressure of the pulse. When you are pressing it hard, what you are getting is you are not getting thirst now. The pulsation is stopped. So how much thirst pressure you put is the pressure of the pulse. But then slowly rise it up. Slowly. When you are not putting pressure and still feeling the pulsation, that is the top part of the pulse. You get the volume. How much is the volume of the pulse? Pressure is always a pressure which is put from the top. And volume is how much the difference between the maximum and the minimum pressure. And then when you are checking the pulse, you can go down to halfway and feel the pulse. And then you might be feeling how much is the thirst you are getting it on your pulsation. It is +2, +1, +3 or normal. And then if you are not getting pulsation under any finger, then how much you press down? 25% is +1, 50% is +2, and 75 above is +3. Minus. That is -1, -2, -3. That's how you give -3 to +3 variation in the pulse. Getting it? And with the gunas, with the help of gunas, what we are identifying, with the help of gunas, what we are identifying, you make your students feel them. Kandom seems very odd figure. You can, because kandom is something which can be filled nicely, easily available. You can have that rubber, that thin rubber tube. Or we get the fingers for anorectal examination. Those fingers also can be used. You can put variety temperature fluid inside, variety consistency fluid inside, and then just try to feel it. How the feel is. And your fingers will get practiced for that. And you will be able to identify the gunas of the pulse. And that will help you. Life, it is Atisara Rugna, and with pulse, Pischila and Guru, you cannot do Stambana there. It is a Amajatisara. You need to let it out or give Sanjeevani Vati or something like Pachana, Bhallataka can be, but not Kuteja, or you cannot use Stambana there. But if it is Laghu and Nirama, you can definitely use Stambana in Atisara, like in Pratishraya. Like in Jwara, if the Jwara you get a Guru and Pischila Nadi, give Pachana only. There is no way out. No Bheshaja to be given. But the moment you get Nirama, when you get Nirama in the Jwara, Jwara is felt. Warm, body warm, patient is coming with fever. And when you are examining the pulse, what you find in the pulse, decide the treatment, what modality you are going to use. In which condition the patient is. Avasthasya prutakam vidaha. That is very important, which you are forgetting. We need to identify the avastha for treatment. And two avasthas are very common. Rather, we should be able to identify the kriyakala. When we are talking about dushyam, desham, balam, kalam, we need to identify kriyakal, which kriyakal the patient is. And then it will decide what kind of treatment to be given. But unfortunately, we get all the patients either in Upadrava or Udarka area. We rarely get patients in. I have not got a single patient in Sayavastha.
because no, my area of practice is different. I practice with the board chronic degenerative disorders. So how I am going to get the chaya avastha patient? Not going to be there. All udar can upadrava only. But we could able to sense ruksha sneha, sir. Sita ushna we can do. The pichila, how can you give any explanation on that, sir? Sir, whether the feel of gum and the feel of kerosene is same? Sir, can you come again, please? Kerosene, the rock oil, or petrol, pure petrol without oil. Okay. If you put it in a tube and feel it, and if you put a gum in the tube and feel it, feel it the same? No, definitely not. What difference? That is Vishadhan Pichala. Oh, okay. Okay. If you put buttermilk and if you put yogurt, Sandra and Drava. Okay. There are simple similarities with, available with us. Ruksha, we can definitely feel. It's a sparshan sadhya guna. Yeah, Ruksha Snigdha, we can do. Sita Ushna, we are doing. Sita Ushna is the first thing which we identify. Tikshna. Yeah. Tikshna Murdu, we can feel. When that angle is sharp, when the pulse is hitting you with a sharp angle, anachronic pulse and diachronic pulse has no top. Like this. That, like this. Okay. That is a sharp pulse. Okay. And why it happens, I tell you one more fantastic physiological phenomenon. Why this type of thing happens? When the body is in a normal condition, what is the requirement of the body? Minimal energy. No, we need only nutrition. No. When we are in physiological state, our body requires only nutrition. So the plasma goes on the top and cells remain inside in the flow. It's a continuum. It's a dynamic flow. Blood is not non-living. It's a living tissue. Yeah. Blood is a living tissue. And when we need nutrition to the body, the nutrition comes on the top. Pulse remains soft. The moment there is some inflammation going on in the body, the protective mechanism activates and the plasma goes inside and the cells come on the top. The plasma-centric flow automatically makes it sharp. And that's why Tikshna and Mrudu are easy to identify. Kathin. Sir, I'll get back to you once we do the clinical utility of that. We'll try that, sir. Clinically, it can be done. Your students will be the first year students will be the best students to do it. Okay. My experience, I've been teaching in KLE for last few years. Yeah. Pulse diagnosis regularly, 50 hour course. And my identification is the first year students are the best students to learn. They have blank mind. They have nothing filled like what with the kapha in their mind. They are very plain people and they learn very fast. Because whatsoever we teach them, they directly absorb it. They don't have questions. Then vayu ka sheet aur kapha ke sheet mein kya badal hoga? Kya badal hoga? Shivram ji? Sir, vayu ke shaitya mein aur kapha ke shaitya mein. When it is cold of vayu and cold of kapha, what will be the difference? Cold of vayu will lead to pain. What lead to? How will you feel? It is thready. The pulse will be thready, but ready. The cold of vayu. No, sir. No, easy, sir. Depends. Recall. If you catch hold of an ice cube, catch an ice cube in your hand, what you feel is a coldness of kapha. Or even ice cream, if you touch, you feel the coldness of ice cream. You feel the coldness of kapha. But if you go to the deep freezer and you just open it, what you feel is the coldness of vayu. It's a dry coldness.
and other one is snigdha coldness. So there is feel, difference is definitely there. Okay. Difference is definitely there. Only thing is we don't look for that. Guru, we can always feel. If you put some parada in that tube and water in the tube, you will definitely feel the difference of heaviness and lightness. Or oil and water, even that minute difference also is feelable. You can feel it. It's lighter. Guru Laghu, Kathin is very simple. You are always feel, and that is atherosclerosis. When you find Kathin in the nadi, it is atherosclerosis. You can check his triglyceride, it will be more than 350. If you feel Kathinya in the pearls, check his triglyceride, they will be more than 350. If you find Snigdha Nadi, it is always kapha dominant. But if the patient is diabetic, the Snigdha Nadi indicates increased sugar. Beyond, it indicates? Increase beyond 250 sugar. A diabetic patient. Sthula Nadi. Sthula Nadi, which has got a larger volume, transverse volume, is very indicative of increased blood pressure. So these are the simple findings. These are the simple findings, but which we can identify. If you get 3D pulse and increased blood pressure, that's a different thing. High volume, but very fast. That's another phenomenon. You get everything in the pulse. Only thing is how you look to the pulse. Look to the pulse as a whole. Don't look to the pulse in the parts. Like an Ayurveda diagnosis, what we do, we look into the patient as a whole. We don't look into the patient as a part of it. Small part, no. And now another, there are multiple ways when we are talking about three fingers. Some people say this is Vata. Some people say this is Pitta. And this is Kapha. Index is Vata, middle is Pitta, and ring is Kapha. There is one school of thought which says the first part of index finger is Vata, middle part is Pitta, the end part is Kapha. Vata, Pitta and Kapha. Vata, Pitta and Kapha. Then you get 9, 3 of each. Then count them. Please keep your finger on the pulse. All the three fingers. Do you find pulsation all the entire finger? No. You find pulsation in one part of it. Oh, this has to be examined with three fingers, sir. With one finger, you make mistake. With three fingers, In very few cases, you find it in the entire finger. You find it in part of it. And you can measure the part, whether it is proximal, middle, or distal. Proximal, middle, or distal. Proximal is near heart. Middle is in between, and distal is towards the thumb. This can be measured. So, one school of thought, which is from Pune, which is represented by Vasant Ladji. He says, distal part is Vata, middle part is Pitta, and proximal part is Kapha. So, 3 Vata, 3 Pitta, 3 Kapha. So count it out. How much of Vata, how much of Pitta, and how much of Kapha. Gives you more predominant phenomena, more understanding about Vata, Pitta, Kapha. Or
दिस इज वाता, दिस इज पित्ता, दिस इज कफ, आइदर वे दिस इज अनदर ग्रुप विच इज फ्रॉम द नॉर्थ विच दे आर यूजिंग इट एंड दिस इज वेरी कॉमनली बीन एक्सेप्टेड एंड प्रैक्टिस्ड अक्रॉस इंडिया वाता पित्ता एंड कफ. If you ask any vaidya anywhere, they will say this is vata, this is pitta, and this is kapha. This is very common. In my process, it is not vata, pitta, kapha. When we are checking it in the first level, which we are right now holding without moderation of the pressure, when we are checking it without moderation of the pressure, it is lower part of the body, it is middle part of the body, it is upper part of the body. Lower part of the body, below nabhi, in between nabhi and heart, and above heart. Of course, everybody will recall. Wonderful, sir. This one is really good, really. This is when we are touching the pulse. Here we identify one more factor, whether it is tikshna or mrudu. As I have told you earlier, tikshna is invariably, tikshna is invariably pathogenic. And soft, mrudu is physiological. The third phenomenon here we identify is whether it is warm or not warm. As we are feeling our own pulse, if there is warmness, it indicates ama, presence of ama in the body. Sir, if you don't mind, can you repeat it, sir? The voice was interesting. I'll share the entire details. Already I have shared some charts. Okay. On the group. So, if you feel pricking pulse, the sharp pulse, it is pathogenic. As I've told you earlier, because of the cell on the outside. Plasma-centric flow. Plasma-centric. And if it is plasma on the periphery, then it is soft. It is physiological. If it is warm, it is with ama. Warm is ama. Warm is ama. Ama is always warm. Though it is manufactured by alpabala ushma, still it is Ushna. Ama is always Ushna. What are the qualities of Ama? It is Ushna. Pichila. Though it is Ushmano Alpa Balatvena Dhatu Madhyam Apachitam, still it is Ushna. When you get pulse warm, it is Ama present. Somewhere in the body. Let me check it, sir. I'll make a note of this and get back to you, sir. Then fourth is, if it is full, if you are getting the pulsation with a full volume, and you don't get the pulse as full, remember, it is the pulsation. The expansion should be full. If that expansion is full, it is acute. Sandhikrushta. If that expansion is empty, is be prakrushta. A chronic disease. Dirghakani. Yeah. Sir, sorry to interrupt you, sir. Can I ask a point, sir? Please. That is why we are discussing. No. Sir, you were telling that plasma-centric and plasma-centripetal. Centripetal, centrifugal, if we consider. So can we understand in these terms, like plasma, when it is on the top, we can call it as rasa dominant pulse, and plasma centric can be called as rakta dominance pulse, like that? I mean, tentatively, if we can understand in that way, dhatu gata tattva. When we are talking about dhatu. Dhatus, yeah. We don't talk dhatu at this level. We talk dhatu at a very different level. We examine pulse at 5 levels. This is the first level. We are at the first level. Okay. Thank you. We are at the first level. This is what I teach. When I teach to as this, what we have discussed is an advanced version of it. Okay, sir. Now I am talking to you is what the process I teach, I convey to everybody, which okay. I think is ABC of Nadi.
ABCL. That is easy, that is calculable, that is purely mathematical. When you find this, if you find this, if you find this, it is simple mathematics. It don't give complicated answers. It gives simple answers. Yes, sir. Yes. Give simple answers. If a complicated patient is there, then this process might fail. When the patient is complicated, then this process might fail. I don't disagree with that. But something is better than nothing. So this particular pulse diagnosis phenomena is easy to practice. This is very calculable. And every science-oriented student can do it very comfortably. We get science-oriented students. So for them, if it is mathematical, it is very acceptable. It doesn't go beyond their mind. Oh, this is okay. If it is plasma-centric, yes, it's fine. If it is cellular on the surface, yes, it is very possible and it is very logical. And which is very observable. This is very observable too. So then there is no temperature variations, regularity, irregularity. In my concept, it indicates cardiovascular involvement. It doesn't indicate Vata. Now, these are the areas as the last thing which we said. Lower part of the body, middle part of the body, and upper part of the body. That's wonderful. And there are intensity. If there is intensity, it indicates the intensity of the activity there. This is the first level. We don't know where we are in the pulse. We are least bothered about how much we are pressing. Have I told you how much to press? No. So we are not aware. In the entire pulse, where we are not aware. I'll tell you at the end where we are that time. Now, second level we go is with minimum pressure. When we are keeping our fingers, we raise our fingers till we are feeling the pulsation. Jab tak pulsation mil raha hai, tab tak fingers ko raise kar. Yeh hai superficial area. This is superficial area. Humne pulse ko pakda tha pehle. और हमने धीरे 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 तीनों उंगलियों को ऊपर उठाया. तब तक ही ऊपर उठाना है जब तक कि आपको पल्सेशन मिल रहा है. यह है सुपरफिशियल एरिया. इसको हम कहते हैं दोषा एरिया. इसमें इंडेक्स फिंगर बताता है मुझे वात के स्थान, मिडल फिंगर बताता है पित्त के स्थान और रिंग फिंगर बताता है कफ के स्थान. वात के स्थान पक्वाशय कटी शक्ति क्षोत्रास्थि स्पर्श इंद्रियम स्थानम वातस्य तत्रापि पक्वाधानम विशेषता. क्लियर. पित्त के स्थान नाभिरामाशय स्वेदो लसिका रुधिरम रसाह रुक स्पर्शनम च पित्तस्य नाभिरत्र विशेषता. एंड थर्ड इस कफस्थान पुरकंठ शिरक क्लोम पर्वानी आमाशय रसाह मेदो घ्राणम च जिह्वाश्च कफश्च सुतरा मुराह. तो तीनों दोषों के स्थान हमको वो फिक्स है. इंडेक्स में मिला तो वात के स्थान, मिडल में मिला तो पित्त के स्थान और रिंग में मिला तो कफ के स्थान. पर यहां आपको गति मिलती है अलग अलग, जैसे मैंने बताया था आपको छाजर्स लॉ ऑफ गति. अच्छा लगता है ना सुनने को. आगे वाले भी लोग उसको फॉलो करेंगे तो मेरा नाम आगे आगे चलेगा. मैं तो कभी ना कभी तो उड़ी जाऊंगा. चरक सहित चली वैसे छाजर्स लॉ ऑफ गति चलेगी. ट्रांसवर्स गति मिलती है आपको नाड़ी के नीचे का ट्रांसवर्स मूवमेंट मिलती है आपके उंगली के नीचे तो है सर्प गति. अपवर्ड मूवमेंट मिलती है तो वो है मंडूक गति. और लीनियर मूवमेंट मिलती है तो वो है हंस गति. वैसे मिलने को तो बहुत सारी 18-19 गतियां बताइए शास्त्रकारों में.
मैंने सर्प के साथ अजगर की गति भी देखी है किताब में, जलौका है, अजगर है, कपोत है, काक है, तित्तिर है, गज गति है, मयूर गति है, कुक्कुट गति है, उष्ट्र गति है, पिपीलिका गति है, पर कॉमन जो है ये तीन है सिंपल। मैंने कहा ना बेसिक में इतने तीन ठीक है, पिपीलिका गति आपको 100% मिलती है एट्रियल फिब्रिलेशन में, वेंट्रिकुलर और एट्रियल फिब्रिलेशन हो, 250-300 पल्स चलती है आपको, बिल्कुल उंगली के नीचे लगता है कि पिपीलिका चल रही है। उष्ट्र गति मिलती है माइट्रल स्टेनोसिस को, दो बार ठप ठप पल्स लगती है एक साथ ही। कार्डियोमायोपैथी में आपको गज गति मिलती है, वेरी स्लो मूविंग पल्स। तो गति में तीन गति सिंपल है ध्यान में रखने को, अपवर्ड इज पित्ता, लीनियर इज कफा, ट्रांसवर्स इज वाता। अगर ये तीन गति ध्यान में रखे तो पित्त का कार्य है ये ऊपर चलने वाली गति, ये पित्त का कार्य है, और पित्त का कार्य है पित्तम दाह, पित्त है संताप, पित्त है परिवर्तन। ट्रांसवर्स गति है वात, वो मूवमेंट है, गति है, चलत्व है, वेदना है। इजी है ना सुखबीर जी ध्यान में रखने को भी? ये बात है सर, ये बात है, ये पित्त है, ये कफ है, भूल भी नहीं सकता आदमी। और नाड़ी में भी आपको यही लगता है, आप उंगलियां रख के देखो, पर वो उसके लिए क्या है मालूम, जरूरी मिनिमम प्रेशर के साथ नाड़ी देखना पड़ता, दबा दिया आपने कि गति गई, दबा देगा नहीं, मिनिमम प्रेशर के साथ दबाया नहीं है तब तब ये लगती है, एक उड़ने वाली लगती है, एक सीधी चलने वाली लगती है, और एक इधर ऐसे ऐसे चलने वाली लगती है ट्रांसवर्स। समझ में आएगा सर, अभ्यास करेंगे नाड़ी का तब समझ में आएगा। अभी तो सारा यार गुलाब जामुन मीठा होता है कैसे पता चलता है मुंह में डालने के बाद। मैं सबको उदाहरण देता हूँ, साइकिल चलाते हैं आप कभी? साइकिल चलाई होगी ना बचपन में? हाँ जी अभी भी चलाता हूँ मैं तो। अभी भी चलाते हैं, बढ़िया है। अब मुझे एक बात बताइए, पहले दिन आप साइकिल पे टांग मार दी और चल के लेके गए? नहीं। कैसे चलाई? अभ्यास ही। अभ्यास नहीं सीखा पहले? पहले कैंची मारी होगी, फिर किसी ने पीछे से पकड़ा होगा, हाँ, और धीरे धीरे छोड़ दिया होगा, आपने पैंडल मारे होंगे, 10-20 बार गिरे होंगे, तब जाके साइकिल चली होगी ना। यहाँ तो गिरने की संभावना नहीं है, यहाँ तो नाड़ी में उंगली मात रखने की, थोड़ी सी कुछ हो सकती है ना। नहीं होगी तो सीखेंगे कैसे? गिरे पड़े बिना नहीं सीखता है। आज हमारी कोई बहन नहीं है वरना मैं उनको रोटी बनाने का सवाल पूछता हूँ, पहली बार रोटी बनाई तब गोल बनी थी क्या? हमारी तो आज भी नहीं बनती। हॉस्टल से कोशिश कर रहे हैं रोटी गोल बनाने की, वो कुछ बनती नहीं है। दुनिया में जितने देश है उनके सबके नक्शे बनते जरूर है। नाड़ी में आपको ज्यादा मुश्किल नहीं है ये, क्योंकि हमारा रोज का काम है पेशेंट देखने के लिए, नाड़ी देखने के लिए मुझे दवा खाना छोड़ के कहीं जाना नहीं है, मेरे क्लिनिक में बैठकर आया हुआ पेशेंट के नाड़ी देखने का है। शुरुआत में उसको बताने का नहीं, एक बार कॉन्फिडेंस आ गया कि बताना शुरुआत करना, तेरे को दर्द हो रहा है क्या पेट में, वो शॉक में जाना चाहिए। जब आपको मिडल में नाड़ी लगेगी और ऊपर आके वातज नाड़ी लगेगी तो आप उसको आंखें मूंद के पूछना तेरे पेट में दर्द है क्या, उसका उत्तर हाँ ही होगा। इंडेक्स में नाड़ी लगेगी और फिर से वात लगेगा, सर्प गति लगेगी, तो आप उसको कह सकते हो तेरे घुटने में दर्द है या पाँव में दर्द है, तो कहेगा नहीं सब पाँव में नहीं घुटने में, घुटना पाँव का हिस्सा है। Then slowly you get it. आज मेरे पास मेजोरिटी पेशेंट इसके लिए आते हैं कि मैं उनकी नाड़ी देख के बताऊं, वो कहते हैं साहब इतनी बड़ी फाइल की कुछ पता नहीं चल रहा क्या हुआ,
ये दुनिया भर के डॉक्टर को दिखाया, दुनिया भर के इन्वेस्टिगेशन के, आपका नाम सुना है, नाड़ी देख के बताते हो तो चलो आपको बताऊ। सर कुछ लोग चिकित्सा के बाद हमारे पास आते हैं, कुछ मेडिसिन ले रहे होते हैं जैसे हाइपरटेंशन के, डायबिटीज के पेशेंट्स के, उनको ही तो क्या उनकी नाड़ी में बदलाव महसूस होता है उसके कारण, औषधि के सेवन के कारण, एलोपैथिक औषधि के सेवन के कारण? एलोपैथिक आयुर्वेद भी खा के आते हैं ना, उस सबके कारण से जब वो खाना खाने के बाद बदलाव होने वाला है तो वीर्य के काम करने वाले औषधि खाएंगे तो उससे तो बदलाव होगा। सर हम डायग्नोस में कभी कभी उलझ नहीं जाते हैं नाड़ी में कि हम सही से डायग्नोस नहीं कर पाए क्योंकि वो तो रोज हाइपोथायरायडिज्म की दवाई खा रहा है, यही रामायण तो कह रहा हूँ मैं, नाड़ी में रोग को ढूंढने का नहीं, दोषों को ढूंढने का, दोष मिलते हैं दोषों में मतलब नहीं होता। पर जनरली क्या कहते हैं पेशेंट को, कहते हैं कि एक दिन दवा मत खाओ, एनबीएम रहो रात में, एक 10 घंटे का एनबीएम रखो, सवेरे दिखाओ नाड़ी। अगर वो सवेरे पॉसिबल नहीं, जैसे मैं मुंबई में प्रैक्टिस करता हूँ, मेरे पास किसी भी पेशेंट को सवेरे आना संभव नहीं है, या तो फिर उसको मैं एडमिट करूँ और देखूँ सवेरे एनबीएम रखकर, ये पॉसिबिलिटी है, या फिर मैं उनको क्या करता हूँ, उनको कहता हूँ मैं खाना खाने के 3 घंटे बाद, सर खाना खाने के 3 आवर्स आफ्टर द मील, ओके ओके, एंड देन आई आस्क देम टू सिट एंड डू मेडिटेशन, so that meditation gives you the information. During the meditation, his pulse settles down to actual what is gone wrong, and you get very correct identification in the pulse. Very correct. It, you can always check it with your patient. You can train your students and you can check it. You will find it out. Post meditation, their pulse becomes as per their dosha constitution, dosha in their body. Not constitutional, but immediately after food, they will be definitely showing changes. Sir, is there any possibility of assessing rajotama gunas and sattva guna by pulse, sir? There are like Vasant Larji is doing that. Yeah. There is one BMS guy in Chikmagalur, K.R. Joseph. He is doing that way, but I could not find his method applicable with the patients. Vasant Larji's method is probably possible hai, but it is 7 levels. In the same 5 levels which we teach, they calculate 7 levels. Out of these 2, only the 2 more. And there they calculate Sattva, Oja and Agni. So that is Sattva, Raja, Tama. So, sir, may I ask a question? Thank you. We are all, what we are doing already, we are discussing only. Basically, this is out of syllabus and I don't know whether should I ask or not. Sir, Vasant Larji sir ne jo book likhi hai, Secrets of Pulse. How's that book and kya sir, unhone kabhi pulse examination kiya tha ya book hi likhi keval? Wo pulse examination karte hai, pulse ka training bhi dete hai. This is very known. I know him personally, right? He's doing the pulse. He's trained with the same group of teachers which I have been trained. Both of books, like Secrets of Pulse, and my first book, Nadi Vigyan, came at the same time, 96. Thank you, first edition of my book, the Nadi Vigyan, the Ancient Indian Treatise of Pulse Diagnosis. It was published in 96 in the same year. After 2 months, the Secrets of Pulse was published. So, but my book was pretty small, 35 pages. It was only about the process of pulse diagnosis. And now it is in 5th edition. The 4th edition is 175 pages. And 5th edition, I think it would be around 350 plus pages. Now, I have at least 15 Nadi specialists writing on it, on their experiences about pulse. Then there are 6 technology things which are there in the pulse. Where it is available? The 5th edition is about to print. It has, because of lockdown, it has been stopped. 4th edition is, some copies are available with me. If you want, you can, I'll share with you. This is my number, which is Google Pay. I'll share you with the details of the books I have. So you can check it on the group.
Sure, sir. But the next is, when we are going to the second level, you got it, the dosha sthana and dosha karma. Sarpagati is vata karma, mandukati is pitta karma, and hansagati is kapha karma. Pitta karma, vata karma, kapha karma. And then in the sthana, in vata sthana, if you get mandukati, it is pitta karya in vata sthana. If you get sarpagati, it is vata karya in vata sthana. If you get hansagati, it is vata kapha karya in vata sthana. Same way as other things. That is the superficial level. The third level is easy, very easy, and you can confirm it right now. Keep your fingers on the pulse. Press it hard. Stop the pulsation. Your pulsation should be absolutely stopped. Once it is no pulsation occurred, then slowly raise all three fingers together. You will regain the pulsation. The moment you regain the pulsation, stop there. It is invariably in the ring finger because blood flow comes from that side. Not a great science. The blood flow comes from this side, so it is always invariable on the ring finger. But then wait for 5-6 pulsations to go by. When you are pressing it hard, releasing it, regaining the pulsation, stop it there. Wait for 5-6 pulsations to go off. It will settle. It will settle at some finger. Where you get the maximum pulsation is the dominant dosha in your prakriti. The second maximum is subdominant dosha in your prakriti. Check it out. Whether it matches your prakriti or not. It matches. Pardon, sir. Once you will pressurize the pulse. Ulta kar rahe, sir. Ulta kar rahe. Right? Haan. आपका रिंग फिंगर सर नीचे गया. हाँ, प्रेस इट हार्ड, स्लोली रिलीज इट. द मोमेंट इट रिगेन, स्टॉप देयर. दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. डोंट गो बियॉन्ड. इट इज द लोएस्ट पार्ट ऑफ द पल्स. वेट, लेट 5-6 पल्सेशंस टू मूव अराउंड एंड देन चेक. This is vata, this is pitta, and this is kapha. It matches your prakriti. I'm getting vata, sir. Whatsoever the prakriti is, your prakriti dominance, you start it out, you check everything, and you will find it out. It matches. Pitta plus 3, plus 2, and plus 1 vata. That is, that could be, that is what the, and rather, I find it sometimes much better and easier than filling the forms. Yes, yes. Check the prakriti. And I have experienced it for thousands of times. Check the prakriti of the patient and told him, "Gussa kyun karte ho bhai itna? Thoda kaam fast kiya karo, thoda slow down karo, bahut bhaga dodi mat karo." And the answers are always right. Always right. This is the easiest way of understanding prakriti. So now you know the dosha condition of right now, because in superficial you get the right now dosha condition of this particular point of time. And your prakriti, you know the deviation now. If that deviation is not within the normal limits of vaya ahoratri bhuktanam tyanta madhya adhika kramat or rutu, chay prakopa prashava vayo grishma dishu trishu, then you can think that is dosha vikriti. Vasant Larji says the topmost superficial is Vikruti and the downmost, what we have seen deep, is Prakruti. And the next level is to understand which part of the body is involved. So like many people does it with 5 parts of it, I do it with 4 parts of it. I divide fingertips into 4 parts, easy.
Can you see four parts? Yes, sir. Number one, I'll write down the number if you want. Can you see the numbers? Yes, sir. Yes. So what you have to do? Very simple. Is go to the superficial, go deep, go superficial, go deep 3-4 times. Go. Superficial, deep, superficial, deep, superficial, deep 3-4 times. Then you will register the volume of the pulse. If you go 3-4 times, you register it. Then what you have to do is keep your 3 fingers in superficial, push only 1 finger inside, 1/3, only 1/3. Can you see me? My finger is 1/3 moved down, index. Right? And feel it, 1, 2, 3, 4. At times you will find a little spread out. Not in either 1 or 2 or 3 or 4, it is spread out. That is number 5. Same way in the middle finger, same way in the ring finger. Here, in index, it is first is prana, second is udana, third is samana, fourth is apana, and if it is spread out, vyana. Easy. In middle finger, the first is pachaka, second is ranjaka, third is sadhaka, fourth is alochaka. If it is spread out, it is brajaka. All over the body, spread out is brajaka. Vyana is all over the body, brajaka is all over the body. Now, in the ring finger, it is kledaka, avalambaka, bodhaka, tarpaka. If it is spread out, it is shleshaka, all the joints. So you got more localized phenomena now of 15 localization. And last area is dhatu. So same way, superficial, deep, superficial, deep, superficial, deep. Take your fingers to superficial. And after superficial, all the 3 fingers should be pushed to 2/3 level. Now, to 2/3 level is not difficult. It is more than the 1/3 what you are pushing it, but less than the deep. You cannot stop it. It is 2/3 level. And then you have to feel under which finger you are feeling the pulsation. Only precaution is your all 3 fingers should be one plane. If it is index, it is Asti Dhatu. If it is middle, it is Rakta Dhatu. If it is ring, it is Rasa Dhatu. If it is index and middle, it is Mausa Dhatu. If it is middle and ring, it is Medha Dhatu. If it is index and ring, it is Shukra Dhatu, and all the 3 fingers, it is Majja Dhatu. I'll put it other way. Only in the ring finger, it is Rasa Dhatu. Only in middle finger, it is Rakta Dhatu. Index and middle is Mausa Dhatu. Middle and ring, it is Medha Dhatu. Only index is Asti Dhatu. Majja Dhatu in all 3 fingers, and only index and ring is Shukra Dhatu, 7 Dhatu, 7 permutations and combination, and that is all what I teach. Is it difficult? I never found it difficult. I mean, I teach, nobody found it difficult. No, sir, if you really practice it, sometimes, definitely it is going to be. Yeah. Even for writing, ABCD, we need practice. Yeah, that's true. So when we are talking about ABCD of pulse, we need practice.
That's for sure. That's true. That's true. But it is the highest, sir. सर सर मुझे आपकी आप जैसे बोलते हैं ना कि ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो बहुत इजी है, तो मुझे याद आता है माइकल एंजेलो बोलता है कि इतने बड़े पत्थर में से थोड़े से पत्थर हटाने और एक मास्टरपीस निकल आएगा, तो बहुत इजी है. यू आर द माइकल एंजेलो ऑफ नाड़ी परीक्षा, तो आपको बहुत इजी लगता है सर. मेरा नाम कैसा बदलते देखा आपने. नाड़ी गुरु भी मुझे वहां दिल्ली में मैं पहले लाइव वर्कशॉप लेता था लॉकडाउन के पहले, करीबन पिछले चार साल में मैंने 250 के ऊपर लिए, 267 ये लॉकडाउन में 250 मैंने लेक्चर्स लिए हैं, ये 251st है लेक्चर, और 70 वर्कशॉप लिए हैं 6 दिन की नाड़ी परीक्षा सिखाने को, अलग अलग भाषा मुझे चार. अरे नो सिंपल, आप बात कर रहे हैं इसमें क्या मुश्किल है, मैं कुछ मुश्किल में बात करता हूँ दिख रहा हूँ आपको. नो सर दिस इज ऑल द विजडम यू आर शेयरिंग एक्चुअली, इट इज नॉट नॉलेज, इट्स एन एक्सपीरियंस सर, नॉट अ विजडम. नो विजडम हैज समथिंग एल्स, विजडम इज समथिंग एल्स, दिस इज एक्सपीरियंस, प्लेन मैथमेटिकल एक्सपीरियंस. व्हेन वी यूज दिस एक्सपीरियंस इनटू ट्रीटमेंट दैट बिकम्स विजडम. How we are going to treat it, like in diabetic patient. जैसा आप मुझे कह रहे थे कि गोली खाता है तो उसकी शुगर कंट्रोल है. मैं आपको एक बात बताऊं, गोली खाकर अगर शुगर कंट्रोल होती है ना, वो पेशेंट आपके पास आता ही नहीं, वही पेशेंट आपके पास आता है जिसकी कंट्रोल नहीं होती है. एक जानू में खाने से उसकी शुगर अगर 90-100 के बीच में रहे और पोस्ट वेंटिलेशन 10 रहे तो वो आपके पास गलती से भी नहीं आने. वो आता तब है जब उसको इंसुलिन लेना पड़ता है, क्योंकि इंजेक्शन लेना उसके जान पे आता है. हमारे पास वही पेशेंट आते हैं जो ठीक नहीं होते, अनफॉर्चुनेट है ये, अनफॉर्चुनेट है. मेरे पास में एक प्रोग्राम चलाता हूँ जिसका नाम है कुछ मीठा हो जाए, कुछ मीठा हो जावे. इट्स अ मैनेजमेंट प्रोग्राम फॉर डायबिटीज. No medicines given. Get rid of your diabetes in 200 days. मेरा अपना स्टडी है, ये बेस्ड है एक अमेरिकन साइंटिस्ट है नील बर्नार्ड, उनके स्टडीज पर. उसमें थोड़ा आयुर्वेद का तड़का देकर मैंने ये प्रोग्राम बनाया है. कोई मेडिसिन नहीं, एक पैसे की दवा नहीं देते. 250 ब्लड शुगर है अगर उसकी, हम उसको 6 महीने के अंदर आराम से मीठा खिलाते हैं पेट भर के, इसलिए तो नाम है उसका कुछ मीठा हो जाए. कभी उसके बारे में भी बात करेंगे. बहुत सिंपल है सर, डायबिटीज इज अ लाइफ, ऑफकोर्स इट इज नॉट टाइप 1 डायबिटीज सर, इट इज ऑलवेज मैच्योरिटी ऑनसेट टाइप ऑफ डायबिटीज, डायबिटीज टाइप 2. उसको मैं प्रमेह वमेह मधुमेह कौन सा है ओजो में है कि ये चक्कर में नहीं पड़ता, डायबिटीज 2 मैच्योरिटी ऑनसेट टाइप ऑफ डायबिटीज, सीधा सपाट वही निदान है हमारा, जिसकी शुगर 250 से 300 के बीच में है वो बनना, जिसको आराम से आप नेचुरल नॉर्मल कर सकते हो. इसमें आप नाड़ी देखते हो ना तो आपको पता चलता है दवा देना पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी. अगर उसकी नाड़ी आपको पिछिलता और स्निग्धता के साथ है, वो पेशेंट को दवा देनी पड़ती है. उनको कहते हम, उनको कुछ दिन दवा लेनी पड़ेगी. जिसकी नाड़ी अस्निग्ध है और पिछिल नहीं है, उसको दवा नहीं लेनी पड़ती. आराम से बिना दवा के ठीक होता है, आराम. हम एक और प्रोजेक्ट चलाते हैं जो ये कार्डियक हॉस्पिटल में चलते हैं मेरे, जिसका नाम है दिल से दिल तक. इट्स अ रिवर्सल प्रिवेंशन एंड रिहैबिलिटेशन ऑफ इस्केमिक हार्ट डिजीज, रिवर्सल प्रिवेंशन एंड रिहैबिलिटेशन ऑफ इस्केमिक हार्ट डिजीज. जिसको हुआ है उसका रिवर्स करो, जिसको नहीं हुआ उसको प्रिवेंट करो, और जिसने ट्रीटमेंट ली है
उसको रिहैबिलिटेट करो नॉर्मल जीने के लिए। उसको हमने नाम दिया है दिल से दिल तक। ये चलता है मेरा, शुरू किया था हमने वीडियो कॉन कार्डियक सेंटर औरंगाबाद में, अब पूना में हरदास हार्ट केयर के साथ चलता है, जिनके पास कैथ लैब है महाराष्ट्र में, उनके साथ ये प्रोग्राम चलता है। मैं मेरे एकेडमी जो है वहां पर इसके प्रोग्राम दिल से दिल तक, सिंपल प्रोग्राम ऑफ रिवर्सल प्रिवेंशन एंड रिहैबिलिटेशन ऑफ इस्केमिक हार्ट डिजीज। काय चिकित्सा करना सर, दूसरा क्या करेंगे, यही धंधा है अपना, ब्रेड एंड बटर। डायबिटीज और हार्ट डिजीज आ गया ताबे में तो, और मेरे ख्याल से जोड़ों का दर्द, आर्थराइटिस और स्पॉन्डिलाइटिस, ये चार चीजें हमारे ब्रेड एंड बटर। कोई भी आयुर्वेद डॉक्टर इनसे अछूता नहीं है। कुछ खास लोग हैं जिनके पास सेक्स वेक्स के पेशेंट जाते हैं, इनफर्टिलिटी के जाते हैं बहुत, यानी कुछ थोड़े से लोग होंगे जिनको सिरोसिस ऑफ लीवर जाते होंगे, गॉल स्टोन जाता होगा, ऐसे वैसे नॉर्मल पेशेंट अपने पास आता है, स्किन, अस्थमा, एलर्जी, आर्थराइटिस, स्पॉन्डिलाइटिस, डायबिटीज, हार्ट डिजीज, खत्म हो गया किस्सा। तो ये सिंपल है, नाड़ी देखेंगे तो बहुत आसान पड़ता है सर, आप देखना नाड़ी, रिकॉर्ड रखना और आप मुझे बताना हाउ डू यू फाइंड इट, क्या ये आपको डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट प्लानिंग में मदद करता है। ये मेरा छोटा सा सबमिशन, हम्बल सबमिशन ऑफ द फाइव लेवल ऑफ पल्स डायग्नोसिस व्हिच आई टीच अक्रॉस, आई वांट एवरी आयुर्वेदा स्टूडेंट टू नो अबाउट दिस। मेरा कोशिश यही है कि हर आयुर्वेद के बच्चों को भारत में नाड़ी मालूम होनी चाहिए, क्योंकि वो नाड़ी उसको मालूम होगी तो वो करेगा, देखेगा तो ये साइंस रिवाइव होगा। जैसे देशपांडे साहब ने चार सूत्रों को रिवाइव किया, कस्तूरे सर ने पंचकर्म को रिवाइव किया, पंचकर्म सालों से है, चार सूत्र कभी रहा होगा, किसी को मालूम नहीं था देशपांडे साहब के पहले कि चार सूत्र नाम की कोई चीज है। कस्तूरे सर के पहले कोई पंचकर्म नहीं करता था, उन्होंने शुरू किया, मसाज करते थे सब लोग, पर आयुर्वेद कॉलेज में बाकायदा ट्रीटमेंट कर पंचकर्म, और जिसमें अब परिवर्तन देखो सर, जब उन्होंने शुरू किया तो काय चिकित्सा के अंदर था, जब मैंने पढ़ा तो मानस रोग काय चिकित्सा में, निदान काय चिकित्सा में, पंचकर्म काय चिकित्सा में, काय चिकित्सा काय चिकित्सा में, अभी सब अलग अलग है, डिविजन हुई ना। तो अब मैं चाहता हूँ कि निदान की एक ब्रांच बने नाड़ी परीक्षा। मेरा ये कोर्स जो है ना, एक साल का पीजी कोर्स है, यूनिवर्सिटी अप्रूव, महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंस जो है उन्होंने वन ईयर फुल टाइम पीजी फेलोशिप इन पल्स डायग्नोस्टिक्स को अप्रूव किया है। दिस ईयर वी आर स्टार्टिंग द कोर्स, लास्ट ईयर ही अप्रूव आया था, पर ये लॉकडाउन ने सबका बैंड बजाया तो हमारा रुक गया कोर्स। सर हाउ विल बी द प्रोग्राम सर, हाउ मेनी आवर्स इन अ डे और वीक, और हाउ द कोर्स? एवरी डे सर, फुल टाइम कोर्स, वन ईयर फुल टाइम कोर्स ऑफ वन ईयर। Which university, sir? महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंस, महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ। केएलई में मेरा 50 आवर कोर्स चलता है, बाकायदा कोर्स 50 आवर्स, और अभी तीन चार यूनिवर्सिटी से और इंक्वायरी है कि वो चाहते हैं कोर्स करना। केएलई प्रिंसिपल इज माय क्लासमेट सर, श्रीनिवास प्रसाद, we are guru bandhu Sudip Singh sir. We both studied at Tirupati Ayurveda College, AP. Yes. Yeah. And then he later worked with CCRS and then joined PhD. Yeah. So he was actually in technical terms my junior, but my senior other way. Very fantastic man. His work on, if you understand, I don't know whether you know or aware about it, he has converted the modern laboratory investigation into Ayurved terminology. Yeah, I know. So, आपके पास CBC, यूरिन का रिपोर्ट, सीमेन काउंट आया, तो उसको आयुर्वेद में कैसे कन्वर्ट करना, ये BS प्रसाद सर का काम है, बहुत जोरदार। Yeah, wonderful. He is a gem. मैंने उस कॉलेज को सर जाने से पहले और सर जाने के बाद दोनों बार देखा है। मैं प्रिंसिपल था कॉलेज का। That's transformation. Transformation from the ashes. Yes. To the flamingo. गरुड़ के जैसा बना दिया। Yeah. खराब कॉलेज था, अब बंद होगा कि तब बंद होगा वाला कॉलेज, आज NAC का
A plus grade वाला कॉलेज है. Yes, yes. And only college I have seen across India. Yeah. Only college. I am using the word only college. जहाँ पर capacity से ज़्यादा patient है. Yes. Overflowing of the patient in the hospital, Ayurveda hospital for Ayurveda treatment. Yes. और वही एक हॉस्पिटल है जहाँ जिसको देखकर मैंने यहाँ पर लोगों के पीछे लगकर यहाँ पर बनवाए थे एयर कंडीशन वार्ड्स. मैंने बोला यार गरीब आदमी का ट्रीटमेंट हर आयुर्वेद कॉलेज करता है, अमीर आदमी के लिए भी तो रखो. तो पैसा देगा दूसरे को बांटो, पैसा तो लो. और वहां पर उनके पास है फुल एयर कंडीशन सूट के साथ वार्ड है. Yes. और वो जो पैसा एक्सेस मिलता है वो पैसे में से वरांडे में पेशेंट सुलाकर उनका फ्री ट्रीटमेंट किया जाता है. बेलगाम कर्नाटका. केली बेलगाम. It was a wonderful college. वो कॉलेज देखे ना तो अपन कौन से फालतू कॉलेज में पढ़ के आए ऐसा दुख होता है. वहां स्टूडेंट के लिए लाइब्रेरी है, जिस लाइब्रेरी में कॉन्फ्रेंस के लिए साउंड प्रूफ केबिन है, 15 लोग अंदर मारामारी भी करे तो बाहर एक पीट गिरता आवाज नहीं आता. साउंड प्रूफ केबिन है डिस्कशन करने के लिए, सब रेफरेंस बुक लेके अंदर बैठो, जो मारामारी करने करो. वहां पर अगर आपका बच्चा लाइब्रेरी में दिन में एक बार जाके आधा घंटा नहीं रुका है, क्योंकि वहां पर वो सब जगह पर थंब है, हर क्लास के लिए थंब है, तो पेरेंट्स के घर पे उसके मोबाइल पे मैसेज जाता है आपका बच्चा आज लाइब्रेरी में नहीं गया. बड़ा मजेदार कॉलेज है. और क्लासरूम जैसे आपने बाकी कॉलेजेस में डेजिग्नेटेड क्लासरूम होती है ना, ये फर्स्ट बीएमएस की क्लासरूम, ये सेकंड बीएमएस की क्लासरूम, ये थर्ड बीएमएस की क्लासरूम, और टीचर आते जाते रहते हैं, वैसा नहीं है. या स्टूडेंट को भागना है हर डिपार्टमेंट में, काय चिकित्सा का क्लास है काय चिकित्सा के डिपार्टमेंट में, शारीरिक का क्लास है शारीरिक के डिपार्टमेंट में, और डिपार्टमेंट में फिर चार्ट्स रहते हैं, ऑडियो विजुअल है, तो देखने में पढ़ने का प्रक्रिया बहुत शानदार है. एंड द ओनली कॉलेज अभी सीसीआईएम ने इस साल स्टार्ट किया है, ये प्रसाद सर ने 10 साल पहले स्टार्ट किया इंडक्शन प्रोग्राम. यस. जैसे अंडर ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट बच्चा कॉलेज में आता है 15 दिन के लिए ट्रेनिंग हाउ टू बिहेव. पहला कॉलेज है पूरे भारत में जिन्होंने ये शुरू किया. अभी सीसीआईएम ने डाला है, इस साल मेरे को 2-3 जगह से फोन आए, अब आप लेक्चर देने ऑनलाइन आना. सक्सेसफुल डॉक्टर कैसा होता है उसके लिए बता दे. ये दीज आर द फैक्ट्स. हमारे yes. बहुत फंटास्टिक लोग हैं भारत में आयुर्वेद में, और उससे भी बेहतरीन काम करते हैं. एक मुकुंद सबलीस करके ना औरंगाबाद में लड़का है, उसको देखना आप कभी, लिपिड पे क्या काम है उसका, एक्स्ट्राऑर्डिनरी. ओबेसिटी वो ऐसा जैसा हम लोग, मैं कह रहा हूँ नाड़ी परीक्षा आसान है, उसके यहाँ पर ओबेसिटी आसान है. औरंगाबाद मुकुंद सबलीस. औरंगाबाद मुकुंद सबलीस, स्टूडेंट ऑफ सावरीकर सर. वेरी नाइस मैन. एक योगेश बेंडा लेकर के पुणे में है, जूनियर है मेरा, बहुत जूनियर. ओन्स अ प्लेन, ओन्स प्लेन. मेरे ख्याल से एक ही वैद्य है पूरे भारत में जिसका अपना विमान है, बालकृष्ण महाराज के बाद. बालकृष्ण महाराज को मैं वैद्य नहीं कहता, और वो आयुर्वेद से संबंधित है, पर ये जो है वो बेंडा है योगेश. प्लेन मर्सिडीज हम लोगों के बहुत लोगों के पास है. बहुत है उसका हीरे का भस्म और सोने का भस्म. यस टेस्टेड इट अक्रॉस द वर्ल्ड सभी लैबोरेटरीज में विद एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिजल्ट इन कैंसर. सो हम लोगों को ये काय संप्रदाय जो है ना, यहाँ पर हम कितना सीख रहे हैं, मेरे ख्याल से कॉलेज में नहीं सीख रहे होंगे उससे ज्यादा यहाँ सीख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हर एक व्यक्ति अपना अनुभव बांट रहा है. Yes. जो मिलता है उसको बांट रहा है. जैसा आपने ये कहा, आपने स्टूडेंट को सिखाया, मुझे बहुत अच्छा लगा सर. किसी तो कॉलेज में नाड़ी परीक्षा भले जो भी सिखाते हो, नाड़ी पर उंगली रखने को तो सिखा रहे हो. वो बच्चा कम से कम नाड़ी पे जाकर अपने आप को चेक तो करेगा. मैं इसका लिंक भेजता हूँ आपको आयुरिदम का, प्लीज डाउनलोड करिएगा. और उसको it works on iOS also App Store and
Beautiful. Excellent work. Thank you, sir. Very, very. Three engineers did it. Actually, today I had a wonderful time with you, sir, and very knowledgeable time. And I cannot forget this time in my lifetime. We all have this time together. आपने जो भी टीच किया है उसको हम प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे और क्या अगर हमें दोबारा एक सेशन कभी मिल सकता है ताकि वो जो हम बीच में गलतियां करेंगे या सीखने को जो दोबारा एक बार अभी जो हम आपने सीखा है वो प्रयास करेंगे उसको दोबारा रिवाइज करने के लिए कभी एक सेशन दोबारा एक बात कहूँ इस परिवार है आपके आपके बड़े भाई साहब के या छोटे भाई के आभार मानते हो क्या हम लोग आपस में परिवार है ये मैं सर बड़े भाई को हमेशा परिवार के रूप में समझता हूँ बड़े भाई को चरण स्पर्श प्रणाम तो कर सकते हैं सर हाँ और छोटे भाई को आशीर्वाद भी दे सकते हैं सर द पर्सन हु इज हैविंग अ बिग हार्ट हाउ हिज पल्स विल बी सर इट विल बी लाइक यू It is very strong. it's fun. Checking the pulse is a fun. I tell you, it's like tasting various cuisines. अलग अलग खाना खाने जैसा आनंद है हर एक पेशेंट की दाढ़ी देखना. शांति से देखना चाहिए. सिर्फ एक ही. Sir, I'm near Delhi, and if you comes to Delhi any time in Haryana, then please let me know. I will see you, and I will meet you in Delhi also. Delhi में मैंने 4 क्लास लिए हैं भाई. नहीं सर अभी आएंगे तो अभी तक तो परीक्षा नहीं अभी अभी होने वाला है प्रेमाधार में अच्छा कभी आएंगे तो उन्होंने कहा भी है मुझे सर ने तो नामाधार शर्मा जी उनका अस्पताल है प्रेमाधार अस्पताल 28 सेक्टर में मेरे ख्याल से आयुर्वेद का सबसे बड़ा अस्पताल है 50 बेडेड आयुर्वेद हॉस्पिटल फुल फ्लेज आयुर्वेद हॉस्पिटल और गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज है ओनली गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज हॉस्पिटल जैसा मैं कहता हूँ I am the only Ayurveda consultant to State Bank. I am the only Ayurveda consultant to Army. मैं ECHS का consultant हूँ for last 7 years. I am State Bank का consultant हूँ last 22 years. तो होता है वैसे पुलिस का consultant हूँ Ayurveda consultant. बाकी doctor बहुत है Ayurveda consultant के रूप में चयनित हूँ और काम करते हैं काम करना बहुत आसान है बहुत बड़ा सौभाग्य है सर हमारा आज आपसे मिलना हुआ है अरे यार क्योंकि काय संप्रदाय में तो रोज मिलते हैं लोग अगर अपरिचित रह जाते हैं केवल ज्ञानवश ही चर्चा हो पाती है अपरिचित रह जाते हैं इस बार व्यक्तिगत परिचय सर आपसे हुआ है काय संप्रदाय में सबसे बड़ा खतरनाक क्या है मालूम है क्या सब इतने बॉस लोग है जैसे मेरे गुरुदेव है और वो कभी कभी बोलते हो पर जोर झाड़ के बोलते हैं फिर हमारे गौड़ सर है अफलातून नॉलेज है उनका कटोज जी है या सुभाष जी है ओझा सर है सचिन है संजय खेड़कर जी है लुंगारी जी का अभ्यास इतना अच्छा है गिरिराज है मैं काय संप्रदाय से एक चीज सीखा हूँ कॉटन बॉल अग्निकर इंदुरिया सर ने बताया अनूप इंदुरिया जी का अनूप जी ने बताया अनूप जी ने बताया 2 साल पहले 3 साल पहले तो उसके अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली उसके 15 दिन के बाद मेरे पास एक हार्पिस पेशेंट आया तो मैंने कहा क्या करना चलो यार मेरा लेप तो लगाऊंगा बाद में पहले इसको अग्निकर्मक करके तो देखते हैं तो कॉटन बॉल लिया उसको मेरे को मालूम नहीं था उसमें स्पिरिट विरिट नहीं डालना करके मैंने पहले स्पिरिट डाल के जलाया तो भूस करके जल गया यार मैंने बोला गड़बड़े फिर कॉटन बॉल को टाइट किया पकड़ा स्पॉन्ज होल्डर में उसको जलाया और अग्निकर्म किया मैंने भी किया 7 मिनट्स पेशेंट पेन रिलीव अरे मैं तो शॉक में गया और पेशेंट ने पूछा डॉक्टर साहब मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है मेरा दर्द गया पैसे कितने दूं मैंने कहा उसका दर्द गया है कह दो उसको 5,000 रुपया दे एंड ही गिव 5,000 रुपीज विद हैप्पीनेस मेरे को 2 रुपए का क्वार्टर लगा 5,000 रुपया मिला मैंने कहा यह बड़ा धंधा है और उसने इतनी एडवर्टाइज की कि मैं अभी एवरेज महीने में 2 या 3 बार वो 5,000 रुपये लेके अग्निकर्म करता हूँ ये दिस इज हाउ यू लर्न यू नो सर के पास हम सीखे लोटस सीड के क्षार बनाने की
यवक्षार का प्रयोग तो करते थे किडनी स्टोन में, पर लोटस सीड कमल ककड़ी के सीड का या जिसको ताल मखाना कहते हैं उसके सीड का गॉल स्टोन में एक्सलेंट, कॉन्स्टिपेशन में गुड़ हरितकी और कुटकी हरितकी का कॉम्बिनेशन, मॉर्निंग में गुड़ हरितकी इवनिंग में कुटकी हरितकी, कॉन्स्टिपेशन इज रिलीव्ड। ये तो जादू ग्रुप से आता है ना, यही सीखते हैं। मैं उनको सबको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि थोड़ा बहुत जो नाड़ी परीक्षक उनके पास अफलातून नॉलेज है थोड़ा सा शेयर करें हम लोगों के साथ। तो अगर ये शेयर होने लगा तो मुझे लगता है कि कम से कम काय संप्रदाय के 256 लोग है ना, वो बॉस नाड़ी परीक्षा वाले होंगे बॉस। हाँ, और जो बाकी है थोड़े बचे हुए वो मेरे जैसे एबीसी वाले नाड़ी परीक्षा वाले होंगे, जो आसान नाड़ी परीक्षा है जो बहुत आसानी से कर सकते हो। आप प्रैक्टिस करिएगा, अपने स्टूडेंट से करवाइएगा, जूनियर से करवाइएगा, बहुत मजा आएगा। We'll take special interest, sir. Thank you. धन्यवाद। Thank you so much. समय दिया आपने संडे के दिन, मैंने जानबूझ के संडे को रखा, मैंने कहा संडे को सबके पास थोड़ा सा समय होता है। सर मुझे इतनी जल्दी थी, मैं सुबह 9 बजे से लॉग इन करके बैठा रहा, फिर मुझे ध्यान आया 9:30 बजे। अभी मैं कोशिश करूंगा ये एक दिन में ये पूरा वर्कशॉप लेने का। अभी मैं जो 6 दिन लेता हूँ, पर मुझे 6 दिन का प्रक्रिया अच्छा इसलिए लगता है क्योंकि उसमें मैं एक दिन आपको प्रैक्टिस करने के लिए 23 घंटे देता हूँ, तो आप उसको एक बार रिवाइज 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 कर सकते हैं, देखते हैं कैसा होता है। सर मैंने ना आपके वीडियोस पहले देखकर उसके नोट्स बनाए, फिर आज जो सुना उसको रिवाइज किया, बहुत अच्छा लगा। मैं वो अपने नोट्स भी शेयर करूंगा ग्रुप में, सबके लिए फायदा होगा। आपके वीडियोस देख देख के मैंने नोट्स बनाए सर। ये सब लॉकडाउन का कमाल है। चलो नमस्ते। दैट्स रियली सर, एंजॉय शावर्स ऑफ नॉलेज फ्रॉम यू सर। फिर कभी मिलेंगे। थैंक यू सर। नमस्कार, प्रणाम। नमस्कार, नमस्कार सर।